بر سر جنگ است یا علی مدد، گم بغیر تو ننگ است یا علی مدد. ਜਾਇਆ ਦਾ ਮਲਬੂਆ ਨਜ਼
ਰੂਪ ਦਸਾਇਆਂਗਾ ਤੇ ਸਦਕਾ ਜ਼ਹਰਾ ਜਾਇਆਂਗਾ ਹੋਇਆ ਪਰਦੇਦਾਰ ਤਵੇ ਪਰਦਾ ਉਹਨਾਂ ਬੀਬੀਆਂ ਜ਼ੁਲਮ ਸਦਾਇਆਂਗਾ ਮੇਰੀ ਆਕਾ ਜ਼ਾਦੀ ਜ਼ੈਨਬ ਦਾ ਜਿਹੜੀ ਸ਼ਾਮ ਚੁਰਲ ਗਈ ਗਲੀ ਗਲੀ ਸਾਰਾ ਬੋਲੇ ਅਲੀ ਅਲੀ ਜਗ ਸਾਰਾ ਬੋਲੇ ਅਲੀ ਅਲੀ ਇਸ ਨਾਂ ਦੀਆਂ ਤੁਮਾਂ ਕਰ ਕਰ ਲੋਕ ਕੂਚੇ ਕੂਚੇ ਗਲੀ ਗਲੀ ਸਾਰਾ ਬੋਲੇ ਅਲੀ ਅਲੀ ਜਗ ਸਾਰਾ ਬੋਲੇ ਅਲੀ ਅਲੀ ਇੱਕ ਤਾਰਾ ਬੋਲੇ ਅਲੀ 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 ਤਾਰਾ ਬੋਲੇ ਜਗ ਸਾਰਾ ਬੋਲੇ ਭਲਵਾਨ ਜੀ ਜ਼ਨਾਨਾ ਕਿ ਮਰਦਾਨਾ ਮੇਰੇ ਸਾਹਿਬਾ ਅੱਛਾ ਜੀ ਨਾਪ ਲੈਣਾ ਪਏਗਾ ਜਰਾ ਇੱਧਰੋਂ ਨਾ ਭਲਵਾਨ ਜੀ ਰੋਟੀਆਂ ਕਿੰਨੀਆਂ ਕੁ ਖਾਂਦੇ ਹੋ 16-17 ਤੇ ਪੱਠਿਆਂ ਦੀਆਂ ਗੱਡਾਂ ਕਿੰਨੀਆਂ ਕੁ ਮੁਕਾਉਂਦੇ ਮੇਰਾ ਮਤਲਬ ਭਲਵਾਨ ਜੀ ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਈਜ਼ ਦਾ ਕੋਟ ਨਹੀਂ ਮਿਲ ਸਕਦਾ ਕਿਉਂ ਬਾਈ ਉਹ ਇਸ ਲਈ ਕਿ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਪ ਦਾ ਹਾਲੇ ਕੋਈ ਅੰਗਰੇਜ਼ ਮੋਇਆ ਹੀ ਨਹੀਂ ਅਜੀਬ ਬਾਜ਼ਾਰ ਹੈ ਬਈ ਸਾਡੇ ਸਾਈਜ਼ ਦਾ ਕੋਟ ਨਹੀਂ ਮਿਲਦਾ ਉਹ ਭਲਵਾਨ ਜੀ ਤੁਸੀਂ ਕੋਟ ਨੂੰ ਰੋਣ ਡਏ ਹੋ ਮੈਂ ਕਹਿੰਦਾ ਕਬਰਿਸਤਾਨ ਹੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਬਰ ਦੀ ਜਗ੍ਹਾ ਨਹੀਂ ਮਿਲਣੀ ਕਿਉਂ ਬਈ ਵੇਖੋ ਨਾ ਇਸ ਲਈ ਕਿ ਤੁਹਾਡੇ ਜੇ ਜਵਾਨ ਨੂੰ ਦਫਨਾਉਣ ਲਈ 3 ਕਨਾਲ ਦਾ ਟੋਟਾ ਤੇ ਚਾਹੀਦਾ ਨਾ ਤੇ ਗੌਰਮੈਂਟ ਨੇ 5-5 ਮਰਲੇ ਥਾਂ ਦੇਣ ਦਾ ਵਾਅਦਾ ਕੀਤਾ ਔਰ ਜਿਹੜਾ ਦੁਕਾਨ ਤੋਂ ਦੇ ਜਾਂਦੇ ਸੀ ਕੋਰਟ ਉਹ ਗੱਲ ਸੁਣੋ ਭਲਵਾਨ ਜੀ ਐਵੇਂ ਵਕਤ ਜ਼ਾਇਆ ਕਰੋਗੇ ਜਿਸ ਦੁਕਾਨ ਤੇ ਜਾਓਗੇ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਪ ਦਾ ਕੋਰਟ ਨਹੀਂ ਮਿਲਣਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਰਾਤ ਨੂੰ ਠੰਡ ਲੱਗਦੀ ਹੈ ਨਾ ਲੱਗਦੀ ਤੇ ਰਾਤ ਨੂੰ ਉੱਥੇ ਖਾਣਾ ਲੈ ਕੇ ਸੌਂ ਜਾਇਆ ਕਰੋ ਹਾਂ ਮੇਰਾ ਸ਼ਹਿਜ਼ਾਦਾ ਗੁਲਚੱਪੀ ਆਇਆ ਮੈਂ ਤੇਰਾ ਇੰਤਜ਼ਾਰ ਕਰ ਰਿਹਾ ਸਾਂ ਸੁਨਾਰ ਨੌਕਰੀ ਦਾ ਕੁਝ ਨਹੀਂ ਯਾਰ ਉਹ ਤੂੰ ਯਾਰ ਹੋ ਜਾਏਗਾ ਕੁਝ ਨਾ ਕੁਝ ਬੈਠ ਯਾਰ ਕੋਰਟ ਤੇ ਬੈਠ ਇਹ ਅੰਗਰੇਜ਼ ਦਾ ਉਤਾਰ ਹੈਗਾ ਬੜਾ ਆਰਾਮ ਦੇ ਹੁੰਦਾ ਆਰਾਮ ਆਪਣੀ ਕਿਸਮਤ ਵਿੱਚ ਕਿੱਥੇ ਜਾ ਮੈਂ ਐਮ ਏ ਪਾਸ ਹਾਂ ਪਰ 8 ਸਾਲ ਤੋਂ ਨੌਕਰੀ ਵਾਸਤੇ ਮਾਰਾ ਮਾਰਾ ਫਿਰ ਤੂੰ ਅਨਪੜ੍ਹ ਤਾਂ ਫਿਰ ਵੀ ਇੱਜ਼ਤ ਦੀ ਰੋਟੀ ਕਮਾ ਲੈਣੀ ਫਿਰ ਡਰਾਮਾ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਤੇ ਉਹ ਭਾਈ ਆ ਤੇਰੀ ਪਰੇਸ਼ਾਨੀ ਤੇ ਇੱਕ ਨਾ ਇੱਕ ਦਿਨ ਕੱਟ ਹੀ ਜਾਣੀ ਹਾਂ ਰੋਣਾ ਸਾਨੂੰ ਆਪਣੀ ਲਾਈਫ ਦਾ ਜਿਹੜੀ ਲੇਡੀਜ਼ ਕੋਟ ਤੇ ਜੈਂਟ ਫਰਾਕਾਂ ਨਾਲ ਟਕਰਾ ਟਕਰਾ ਕੇ ਪਾਸ਼ ਪਾਸ਼ ਹੋ ਜਾਣੀ ਫੀਤੀ ਫੀਤੀ ਹੋ ਜਾਣੀ ਕੀ ਸਮਝੇ ਤੇਰੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਹੀ ਮੇਰਾ ਹੌਸਲਾ ਵਧਾਉਂਦੀਆਂ ਨੇ ਜਾਨੀ ਵਰਨਾ ਮੈਂ ਤੇ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦੀ ਇਸ ਨਸ ਭੱਜ ਚ ਕਦੋਂ ਦਾ ਥੱਕ ਕੇ ਡਿੱਗ ਪਿਆ ਹੁੰਦਾ ਉਹ ਯਾਰ ਤੂੰ ਤੇ ਹਰ ਅੱਧੇ ਮੀਲ ਤੇ ਜਾ ਕੇ ਡਿੱਗ ਪੈਂਦਾ ਖੌਰੇ ਤੇਰੇ ਗੋਡੇ ਦੀਆਂ ਚਪੜੀਆਂ ਸੁੱਕ ਗਈਆਂ ਉਹ ਯਾਰ ਤੂੰ ਮੈਨੂੰ ਇਹ ਦੱਸ ਆਪਦਾ ਪੈਨਲ ਗਿਆ ਸਾਂ ਕਿ ਨਹੀਂ ਜਾਨੀ ਆਪਦਾ ਦੇ ਘਰ ਦੀ ਹਾਲਤ ਵੇਖ ਕੇ ਮੈਨੂੰ ਦੁੱਖ ਹੁੰਦਾ ਮੈਂ ਬਾਬਾ ਨਾਲ ਆਪਦੇ ਦੀ ਸ਼ਾਦੀ ਕਰਕੇ ਬੜਾ ਵੱਡਾ ਜ਼ੁਲਮ ਕੀਤਾ ਸੀ ਸ਼ੁਕਰ ਹੈ ਯਾਰ ਅੱਜ ਤੈਨੂੰ 5 ਸਾਲ ਪਹਿਲੇ ਕੀਤੇ ਜ਼ੁਲਮ ਦਾ ਅਹਿਸਾਸ ਤੇ ਹੋਇਆ ਵੈਸੇ ਆਪਦਾ ਭੈਣ ਨੇ ਵੀ ਤੇ ਉਸ ਘਰ 'ਚ ਇੱਕ ਦਿਨ ਸੁੱਖ ਦਾ ਸਾਹ ਲਿਆ ਇਸੇ ਦੁੱਖੋਂ ਤੇ ਮੇਰਾ ਵੀ ਉਸ ਘਰ ਨੂੰ ਕਰਨ ਤੇ ਦਿਲ ਨਹੀਂ ਕਰਦਾ ਉਹ ਇਹ ਤੇ ਠੀਕ ਹੈ ਜੇ ਤੂੰ ਉਹਦੇ ਘਰ ਜਾਣਾ ਬੰਦ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਨਾ ਤੇ ਹੋਰ ਜ਼ਿਆਦਾ ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਹੋਏਗੀ ਸੱਜਾਦ ਯਾਰ ਭੈਣਾਂ ਕਿੰਨੀਆਂ ਵੀ ਦੁਖੀ ਹੋਣ ਜਿਸ ਵੇਲੇ ਭਰਾ ਦੀ ਸੂਰਤ ਵੇਖ ਲੈਂਦੀਆਂ ਨੇ ਸਾਰੇ ਦੁੱਖ ਭੁੱਲ ਜਾਂਦੀਆਂ ਜਾਂ ਮੇਰਾ ਭਰਾ ਜਾ ਤੂੰ ਤੇ ਜਦੋਂ ਆਉਂਦਾ ਮੇਰੇ ਤੇ ਗਮ ਦਾ ਬੋਰਾ ਸੁੱਟ ਕੇ ਚਲਾ ਜਾਂਦਾ ਜਾਂ ਖੈਰ ਹੋ ਗਿਆ ਜ਼ਿੱਦ ਨਾ ਕਰ ਆਪਦਾ ਦਸਤ ਕਰਦੇ ਇਹ ਮੇਰੀ ਇੱਜ਼ਤ ਦਾ ਸਵਾਲ ਹੈ ਮੇਰੀ ਵੀ ਮਰੂਨ ਤੇ ਉਹਦੀ ਇੱਜ਼ਤ ਦਾ ਸਵਾਲ ਹੈ ਤੂੰ ਇਹਦਾ ਪੁਣ ਕਿ ਮੇਰੀ ਬੀਵੀ ਹੈ ਤੁਹਾਡੀ ਬੀਵੀ ਬਣਨ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਮੈਂ ਕਿਸੇ ਦੀ ਬੀਵੀ ਸਾਂ ਓਹੋ ਫਜ਼ੂਲ ਗੱਲਾਂ ਨਾ ਕਰ ਆਪਦਾ ਮੈਂ ਇਸ ਮਕਾਨ ਦੇ ਖਰੀਦਦਾਰ ਕੋਲੋਂ ਬਿਆਨਾ ਲੈ ਚੁੱਕਾ ਹਾਂ ਮੈਂ ਕੁਝ ਨਹੀਂ ਜਾਣਦੀ ਤੂੰ ਚੰਗੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਜਾਣਨੀ ਹੈ ਕਿ ਸਾਰਾ ਰੁਪਇਆ ਮੈਂ ਕਾਰੋਬਾਰ ਤੇ ਲਾ ਰਿਹਾ ਖੁਦਾ ਹੀ ਜਾਣਦਾ ਹੈ ਇਹ ਕਿਹੋ ਜਿਹਾ ਕਾਰੋਬਾਰ ਹੈ ਮੇਰੇ ਜਹੇਜ਼ ਦੀ ਇੱਕ ਇੱਕ ਚੀਜ਼ ਵਿਕ ਗਈ ਕੋਈ ਜ਼ੇਵਰ ਨਹੀਂ ਬਚਿਆ ਸਿਰ ਛੁਪਾਉਣ ਵਾਸਤੇ ਇੱਕ ਮਕਾਨ ਰਹਿ ਗਿਆ ਸੀ ਉਹ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਵੇਚਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੋ ਮਕਾਨ ਤੇ ਫੇਰ ਵੀ ਬਣ ਸਕਦਾ ਪਰ ਗਈ ਹੋਈ ਇੱਜ਼ਤ ਕਦੀ ਵਾਪਸ ਨਹੀਂ ਆ ਸਕਦੀ ਕੁਝ ਵੀ ਹੋਵੇ ਮੇਰੇ ਭਰਾ ਨੇ ਆਪ ਦਰ ਬਦਲ ਹੋ ਕੇ ਤੁਹਾਡਾ ਘਰ ਵਸਾਉਣ ਲਈ ਇਹ ਮਕਾਨ ਜਹੇਜ਼ ਹੀ ਦਿੱਤਾ ਸੀ ਵੇਚਣ ਲਈ ਨਹੀਂ ਬਕਵਾਸ ਬੰਦ ਕਰ ਤੈਨੂੰ ਇਸ ਕਾਗਜ਼ ਤੇ ਦਸਤ ਕਰਨੇ ਪੈਣਗੇ ਨਹੀਂ ਤੇ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਤਲਾਕ ਦੇ ਦੇਵਾਂ ਜੀ ਤੇਰੇ ਕੋ ਬੇਟਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਹਾਣੀ ਸੁਣਾਵਾਂ ਨਹੀਂ ਪੁੱਤਰ ਪਹਿਲਾਂ ਮੈਂ ਉਹ ਕਹਾਣੀ ਤੇ ਸੁਣ ਲਵਾਂ ਜਿਹੜੀ ਤੇਰਾ ਪਿਓ ਮੇਰੇ ਖੂਨ ਨਾਲ ਲਿਖ ਰਿਹਾ ਕੀ ਗੱਲ ਹੈ ਆਪਦਾ ਭਾਈ ਜਾਨ ਉਹ ਇਸ ਮਕਾਨ ਨੂੰ ਵੇਚਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਨੇ ਮਕਾਨ ਵੇਚਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਪਰ ਮੈਂ ਕਾਗਜ਼ਾਂ ਤੇ ਦਸਤਖਤ ਕਰਨ ਤੋਂ ਇਨਕਾਰ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਹੈ ਪਰ ਇਨਕਾਰ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਉਹ ਜਿਹੜੀ ਧਮਕੀ ਦੇ ਗਿਆ ਉਹ ਵੀ ਤੂੰ ਸੁਣਦੇ ਹੋਣੀ ਹੈ ਭੈਣਾਂ ਭਰਾਵਾਂ ਦੀ ਗੈਰਤ ਹੁੰਦੀਆਂ ਨੇ ਤੇ ਮੈਂ ਆਪਣੀ ਗੈਰਤ ਲਈ
एक मकान ते की 10 मिनट लिख के दे सकना। भाई जान आपका मैनू खानदान की इज्जत इस मकान को ज्यादा प्यारी है। अल्लाह तू कसद करते ना गाल मत। यार सुजान बाबर मकान वेच के भी बंदे का पुत्र नहीं बनया। यार तू मकान दिखा दो दस्त करा के बड़ी वड्डी गलती की। गलती तो मैं उदो की जानी जदों मैं आपदा की शादी बाबर नाल करती सी। हूं तो मैं उस गलती की सजा भुगत रहा। सजा भुगतने की कड़ी गल? मैं उस डबल डैक ना जाके आप गल करा। और नहीं जानी असि वो सामने अख चुक के गल नहीं कर सकते। है वो अख चुक के गल नहीं कर सकते? उस लुचे लफंगे नाल असी मासूम भैन की शादी की है और असं बड़ा वाला एहसान किया। यार तू की गल पे करना? शरीफ लोग एहसान करके भुल जाते होंगे ने। तू ही भुल जा। सिर्फ इना याद रख बाबर साड़ी भैन का खामत है। बाबर बैश कोश के आलम दोबारा ने। अस्सलाम वालेकुम। अब दीदी ये हाल है तेरा? ठीक है चला बैठो पिछले कमरे चलिए। बीबी दो घड़ियां बाबर साहब को भी बह जाया कर। ना बीबी तू बह कर बाबर साहब को। चलो बैठो पिछले कमरे चलिए। मैं तो डबल पीले नु भेजा थी। मिलिया नहीं तुम्हें? ओ मिलिया क्यों नहीं मेरी जान? तू पैसे मंगवाए सर ना? पता नहीं गुलबर्ग वाली कोठी कदों मुकम्मल होवेगी ते इस कोठे को कदों छुटकारा मिलेगा। ओ तू घबराया ना कर मेरी जान, बड़ी छेती छुटकारा मिल जाएगा। ते बाकी दे पैसे वाली गल ओना ना तू फिक्र ना करया कर। हेलो शुक्रिया। ओए तेरे लिए ते जान भी हाजिर है मेरी जान। जी मेरी जान। अब बोल नहीं सकती हूँ। आ जान के तू सो जा। नहीं नहीं सो मैं अब ना सोऊँ। अब बुलाए नहीं बेटे पहले ही बड़ी देर हो गई है। तू सो जा तेरे अब्बू आएंगे तो मैं तेनू जगा लूंगी। अरे बिलो बिलो मेरे पुत्र बेसालिमा मैनू आज यकीन हो गया कि तू एक पैड़ा खामी दे नहीं एक जालिम बाप भी है। वे तू उस मासूम पुत्र दे मुंह ते थप्पड़ मारे जिन्हें तेरी सूरत वेखो बगैर निंदर नहीं आउंदी। वे मैनू दलील कहन वालिया कदी अपने घरे बाण विच चाती मार के वेख। वे तू अपनिया रातां कंजरां दे कोठे ते गुजारियां पर मेरे सबर ने कदी शिकायत न कीती। वे तू मेरे जहेज दी एक एक चीज बेच के कंजरी दा प्यार खरीदिया पर मैं फिर भी न बोली। वे तू एक बीवी का हक तबाही दी झोली च पा दिता। मैं फिर भी खामोश रही पर अज मैं जरूर बोलांगी। दस वे शराबिया इस मासूम के मुंह से चपेड़ एक बाप ने मारी है बगैर शराब के कुमार ने मारी है या उस लड़के के प्यार ने मारी है। मैं तेरे जीव नहीं छड़ूंगा। अब बोलो ना वास्ते तेरे में ना मारी तेरा कदे जो कदे जो कदे जो लगा। आज तो पर तेरे तुम्हें चोरस करें कोई नहीं लगेगा। नहीं लगेगा रब तो वास्ता मैं करू ना कटू कमीने। बिल्लू बेटा क्या हाल है तेरे? ठीक है मम्मी। बाबर नहीं आया कल्ली आई? आहो पर शायद मैं तो जिंदगी का लंबा सफर
कल्ले ही कटना पे। ये की कह रही हैं आप तो? मैं हमेशा वास्ते इतने आ रही हूँ भाईचंद। तेनू ये नहीं सिखना चाहिए था आप तो। एक शरीफ दीदी टोली जब एक बारी सारे घर टूट जाती है फिर उतों का जनाजे निकलता है। शोहर मजाजी खुदा होंगे आप तो? उससे ही मजाजी खुदा ने मैनू धक्के दे के घरों बाहर करता है भाईचंद। फिर भी तुम यही समझते हो कि गलती मैं की थी तो मैं इतने भी नहीं रहती। नहीं आता तू गलत समझी। एक बीवी दे अथरू शायद खावन के दिल के असर ना करते हो पर भैन की अखा च अथरू वेख के भावों के कलेजे फट जाते हैं। भाई जान आपता नीलम जान इधर से आओ। हाय बड़ी लंबी उम्र ताड़ी बावर साहब हुणे असीं सारे बैठे तुहानूं याद करदे नहीं समझे? क्यों नहीं समझा है? दिल नूं दिल नाल राह हुंदी है। तुसां लोकां याद कीता ते असीं आ गए। ए तो झूठ बोल रहे सी असीं ते अपनियां गल्लां कर रहे सां। नहीं समझी भला एडिया एडिया वड्डिया मुछा वाला मर्द झूठ किस तरह बोल सकता। वैसे बाबर साहब इमान की गल पुछो ना ते मैनू तुहाडे इत्थे आउण दी बिल्कुल खुशी नहीं होई। की मतलब है? मतलब है मेरे ते नीलम दे दरमियान शीन शर्त लगी सी। की शर्त है? ए होई के नीलम कहन रही सी भी तुसी जरूर बर जरूर आओगे ते मेरा ख्याल सी के तुसी मुश्किल ही है। मुश्किल क्यों है? मेरे नाम दी तेरे को की दलील सी? ओ जी मेरी दलील ते दलील हो गई के इस बखील दा ये ख्याल सी के तुहाडी नेक बख्त यानी के मिजाज दी सख्त जौजा मोहतरमा तुहानू करूं बाहर नहीं हुण निकलंदा है। ओए उस कमबख्त नू मैं करे कर छड़िया पहला फर तू शराब लिया। ਇਹਦਾ ਮਤਲਬ ਲੈ ਕੇ ਤੁਸੀਂ ਮੁੰਡ ਛੁੰਡ ਤੋਂ ਫੇਰ ਕੁਆਰੇ ਹੋ ਗਏ ਯਾਨੀ ਕਿ ਹਮਾਰੇ ਹੋ ਗਏ। ਬੇਟੇ ਤੇ ਇੱਥੇ ਬੈਠ ਕੇ ਚਾਹ ਪੀ ਮੈਂ ਤੇਰੇ ਮਾਮੂ ਜਾਨ ਨੂੰ ਚਾਹ ਦੇ ਕੇ ਆਨੀ ਹੂੰ। ਅੰਮੀ ਜੀ ਅੱਬੂ ਜੀ ਚਾਹ ਨਹੀਂ ਪੀਣਗੇ? ਉਹ ਜਦੋਂ ਆਣਗੇ ਪੀ ਲੈਣਗੇ। ਸਜਾਦ ਸਾਹਿਬ ਸਜਾਦ ਜੀ ਸਜਾਦ ਭਾਇਆ ਨੇ ਉਹ ਸਜਾਦ ਓਏ ਅੱਜ ਲਾ ਕੇ ਵੇਖ ਤੇਰਾ ਕਿੱਡਾ ਲੰਮਾ ਲੇਟਰ ਆਇਆ ਹੈ ਤੇ ਮੈਂ ਕਿਹਾ 10 ਪੈਸੇ ਨਾਲ ਲੈ ਕੇ ਬਰਾਂਗੇ। ਆਪਦਾ ਭੈਣ ਸਲਾਮ ਭਾਈਜਾਨ। ਜਿਉਂਦੀ ਰਹੋ ਮੇਰੀ ਭੈਣ। ਕੱਲੀ ਆਈ ਆਪਦਾ ਭੈਣ? ਨਹੀਂ ਭਾਈਜਾਨ। ਕੌਣ ਆਇਆ ਨਾਲ? ਆਪਣੀ ਤਕਦੀਰ ਦੇ ਨਾਲ ਆਈ ਹਾਂ। ਹੋਰੇ ਮੇਰੀ ਮੌਤ ਵੀ ਕਿੱਥੇ ਮਰ ਗਈ ਹੈ ਇਹ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਨੇ ਤੇ ਮੈਨੂੰ ਮਾਰ ਛੱਡਿਆ। ਪਰਵਰਦਿਗਾਰ ਆਲਮ ਸਾਡੇ ਭਣਵਜੇ ਨੂੰ ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ ਕਮਜ਼ੋਰ ਕਰ ਦੇ। ਲੈ ਵੀ ਮੈਨੂੰ ਤੇਰੀ ਵੀ ਸਮਝ ਨਹੀਂ ਆਈ। ਹਰ ਗੱਲ ਤੇ ਹਰ ਗੱਲ ਤੇ ਰੋਣਾ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰ ਦੇਣੀ। ਹੱਸਿਆ ਕਰ ਜਰਾ ਦੇ ਮੇਰੇ ਘਰ। ਉਹ ਮੀਆਂ ਬੀਵੀ ਦੇ ਝਗੜੇ ਹੁੰਦੇ ਰਹਿੰਦੇ ਨੇ। ਤੂੰ ਜਰਾ ਮੇਰਾ ਵਿਆਹ ਹੋ ਲੈਂਦੇ ਤੂੰ ਆ ਕੇ ਮੇਰੇ ਘਰ ਵੇਖੀ। ਮੈਂ ਤੇ ਮੇਰੀ ਬੀਵੀ 24 ਘੰਟੇ ਤੇ ਮੋਰਚੇ 'ਚ ਬੈਠੇ ਰਹਿੰਦੇ। ਤੈ ਗੋਲੀ ਤੈ ਇੱਟ ਤੈ ਇਹਨਾਂ ਰੋਣੀ ਹੈ ਮੈਂ ਤੇਰਾ ਨਾਲ ਰੋਣ ਕੁਮਾਰੀ ਰੱਖ ਦੇਣਾ। ਚੱਲ ਜਰਾ ਹੱਸ ਜਰਾ ਸ਼ਾਬਾਸ਼ ਹੈ। ਓ ਮੇਰਾ ਬੇਟਾ ਸ਼ਾਬਾਸ਼। ਓਏ ਬੜੇ ਲੰਮੇ ਵਾਲ ਵਧਾਏ ਇਹਨੇ। ਮੈਨੂੰ ਤਾਂ ਦੂਰੋਂ ਇੰਝ ਲੱਗਾ ਜਿਵੇਂ ਵਜਦ ਮਰਾ ਛੋਟਾ ਹੋ ਗਿਆ। ਓਏ ਅਮੀਨ ਤੰਗ ਕੀਤਾ ਸੀ ਆਪੇ ਰੋੜਾ ਮਾਰਿਆ ਸੀ। ਓਏ ਹੱਸਣਾ ਜੇ ਸ਼ਰਾਰਤੀ ਜਿਹਾ ਮੇਰੀ ਗੱਲ ਸੁਣ। ਆਪੇ ਰੋੜਾ ਨਹੀਂ ਮਾਰਨਾ ਇੱਥੇ ਕੁਨਾਲੀ ਪਾਉਂਦੇ ਕੜਾ ਪਾਉਂਦੇ ਸਾਡੀ ਉਹ ਜਿਹੜੀ ਪਲੇਟਾਂ ਰੋਟੀ ਖਾਣੇ ਉਹ ਨਾ ਭੰਨੀ। ਮਤਲਬ ਅਸੀਂ ਦੋਵੇਂ ਮਾਮੂ ਫਰਸ਼ ਤੇ ਲਾਉਣ ਵਿਛਾ ਕੇ ਰੋਟੀ ਖਾ ਰਹੇ ਹੋਈਏ। ਚੱਲ ਜਰਾ ਮੈਂ ਛਾਲ ਮਾਰ ਕੇ ਵਿਖਾ। ਹੈਂ ਉਹ ਸ਼ਾਬਾਸ਼ ਜਿਉਂਦਾ ਰਹੋ ਬਾਬਾ ਬਾਂਦਰਾਂ ਤੇ ਐਵੇਂ ਨਾ ਬਦਲਾ। ਚੱਲ ਖੇਡ ਚੱਲ ਕੇ ਚਾਹ ਮੁਕਾ ਚੱਲ ਕੇ ਆਪੇ ਸ਼ਾਬਾਸ਼। ਆਪਦਾ ਭੈਣ ਉਹ ਭਾਈ ਸਜਾਦ ਕਿੱਥੇ? ਉਹ ਕਮਰੇ 'ਚ ਪੜ੍ਹ ਰਹੇ ਨੇ। ਪੜ੍ਹ ਰਹੇ ਨੇ ਪੜ੍ਹਨਾ ਉਹਨੇ ਖਾ ਕੇ ਅਖਬਾਰ ਦੇ ਵਿੱਚ। ਹਾਏ ਹਾਏ ਭੈਣ ਸਾਡੀ ਨੇ ਰੋ ਰੋ ਕੇ ਅੱਖਾਂ ਕਮਜ਼ੋਰ ਕਰ ਲੈਣੀ ਹੈ ਤੇ ਤੂੰ ਪੜ੍ਹ ਪੜ੍ਹ ਕੇ ਅੱਖਾਂ ਕਮਜ਼ੋਰ ਕਰ ਲੈਣੀ ਤੇ ਇੱਕ ਦਿਨ ਆਉਣਾ ਤੁਸੀਂ ਦੋਵਾਂ ਨੇ ਮੇਰੇ ਮੋਢੇ ਦੇ ਹੱਥ ਰੱਖੇ ਹੋਣੇ ਤੇ ਮੈਂ ਗਲੀਆਂ 'ਚ ਗਾਉਂਦੇ ਹੋਣਾ। ਹੋ ਅੱਖੀਆਂ ਵਾਲਿਓ ਪਾਇਓ ਸੁਣ ਲਓ ਸਾਡੀ ਫਰਿਆਦ ਇੱਕ ਨੂੰ ਨੌਕਰੀ
ਨਹੀਂ ਮਿਲਦੀ ਦੂਜੀ ਦਾ ਖਾਮਦ ਵੇ ਨਾਰਾਜ਼। ਓ ਮਾਰੇ ਕਿੰਨੇ ਮਾਰਿਆ, ਜ਼ਿਆਦਾ ਜ਼ਖਮੀ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਹੋਇਆ, ਕਿਉਂ ਲੜ ਪਏ ਨੇ? ਨਹੀਂ ਨਹੀਂ, ਮੈਨੂੰ ਨੌਕਰੀ ਮਿਲ ਗਈ, ਪ੍ਰੋਫੈਸਰ ਹੋ ਗਿਆ। ਨੌਕਰੀ ਪ੍ਰੋਫੈਸਰ ਹੋ ਗਿਆ? ਉਹ ਜਿਹੜੇ ਫੁੱਟਬਾਲ ਦੇ ਤਮਾਸ਼ੇ ਦਿਖਾਉਂਦੇ ਨੇ, ਕੰਧ ਨੇ ਧੂੰਆਂ ਕੱਢਦੇ ਨੇ, ਤਾਰ ਤੋਂ ਸਾਈਕਲ ਚੱਲਦੇ, ਅਖਬਾਰ ਪਾੜ ਕੇ ਤੇ ਉਹਦਾ ਕਬੂਤਰ ਬਣਾ ਕੇ ਅੰਡੇ ਕੱਢ ਕੇ ਆਮਲੇਟ ਖਾਂਦੇ। ਉਹ ਜਿਹੜੇ ਕਾਲਜ ਪੜ੍ਹਾਉਂਦੇ ਨੇ। ਉਹ ਕਿਹੜੇ ਕਾਲਜ ਵਿੱਚ ਪਾਈ ਜਾਣ? ਮੁਸਲਿਮ ਪ੍ਰਾਈਵੇਟ ਗਰਲਸ ਕਾਲਜ। ਸ਼ੁਕਰ ਹੈ ਪਰਵਰਦਿਗਾ, ਮੇਰੇ ਭਾਈਜਾਨ ਨੂੰ ਨੌਕਰੀ ਮਿਲ ਗਈ ਹੈ। ਹਾਂ ਲਵੀ ਸਜਾ, ਤੂੰ ਮੰਨੇ ਨਾ ਮੰਨੇ, ਇਹ ਤਾਂ ਨੌਕਰੀ ਆਪਦਾ ਭੈਣ ਦੀ ਪੈਰਾਂ ਦੀ ਖਰਾਇਤ ਮਿਲੀ ਹੈ, ਤੇ ਹੁਣ ਪਹਿਲੀ ਤਨਖਾਹ ਮਿਲ ਜਾਈ, ਇਹਨੂੰ ਨਵੇਂ ਗੁਰਗਾਬੀ ਲੈ ਕੇ ਦੇਈ, ਜਦੋਂ ਸਾਡੇ ਘਰ ਆਉਂਦੀ ਇਹਦੀ ਇੱਕ ਅੱਡੀ ਲੱਥੀ ਹੁੰਦੀ। ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ, ਤਨਖਾਹ ਮਿਲਦੇ ਮੈਂ ਆਪਣੀ ਭੈਣ ਨੂੰ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਕੱਪੜੇ ਲਿਆ ਕੇ ਦਿਆਂਗਾ, ਔਰ ਬਿੱਲੂ ਬੇਟੇ ਨੂੰ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਖਿਡੌਣੇ ਲੈ ਕੇ। ਆ ਬਿੱਲੂ ਬੇਟਾ, ਮੇਰਾ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਸਿਵਾਏ ਦੁਨੀਆਂ 'ਚ ਹੈ ਹੀ ਕੌਣ? ਠੀਕ ਹੈ ਅਜੇ, ਸਾਡਾ ਵੀ ਕੀ ਹੁੰਦਾ, ਸਾਡੇ ਕੁਝ ਲਿਆਂਦਾ, ਅਸੀਂ ਕਿਸੇ ਦੇ ਕੀ ਲੱਗਦੇ ਹਾਂ? ਨਹੀਂ ਨਹੀਂ, ਮੇਰਾ ਕਹਿਣ ਦਾ ਮਤਲਬ ਇਹ ਨਹੀਂ ਸੀ, ਜਾਨੀ ਤੂੰ ਮੈਨੂੰ ਗਲਤ ਸਮਝਿਆ। ਨਹੀਂ ਭਾਈ ਜੀ, ਸਮਝ ਗਿਆ ਮੈਂ, ਅਜੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਤਨਖਾਹ ਮਿਲੀ ਨਹੀਂ ਤੇ ਤੋਤੇ ਵਾਂਗੂ ਅੱਖਾਂ ਪਹਿਲੇ ਤੁਸੀਂ ਪਵਾ ਲਈਆਂ ਨੇ। ਬਕਵਾਸ ਨਾ ਕਰੋ, ਨਹੀਂ ਤਾਂ ਲਾਵਾਂਗੇ। ਆਹੋ ਬਾਬਾ, ਲਾ ਸਕਦੇ ਹੁਣ ਪ੍ਰੋਫੈਸਰ ਜੀ ਹੋ ਗਿਆ। ਚਲੋ ਇਸੇ ਹੁਣ ਮਤਲਬ ਮੂੰਹ ਤਾਂ ਮਿੱਠਾ ਕਰੋ ਇਸ ਮੁਬਾਰਕ ਮੌਕੇ ਤੇ, ਲੰਮਾ ਘੁੱਟ ਨਾ ਭਰੀ, ਆਰਾਮ ਨਾਲ। ਚੱਲ ਸ਼ਾਬਾਸ਼, ਬਸ ਮੈਨੂੰ ਵੀ ਤਾਂ ਪੀਣ ਦੇ ਯਾਰ, ਇਹ ਘੁੱਟ ਹੋਰ ਭਰ ਲੈ। ਸ਼ਾਬਾਸ਼, ਬਸ ਬਸ, ਬੜਾ ਚਾਹ ਦਾ ਚੂਹ ਹੈ, ਹਰ ਵੇਲੇ ਚਾਹ ਪੀਂਦੇ ਰਹਿੰਦੇ, ਕਮਾਲ, ਮੇਰਾ ਖਰਾਬ ਹੋ ਜਾਂਦਾ, ਮੈਨੂੰ ਪੀਣਾ ਚਾਹ। ਭਾਈ ਜਾਨ, ਜਾਨੀ ਭਾਈ ਜਾਨ ਰਾਤੀ ਘਰ ਕਿਵੇਂ ਸੁਣਦੇ? ਘਰ ਵੀ ਰੋਜ਼ ਸੌਂਦਾ, ਪਰ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਅੱਜ ਰਾਤੀ ਘਰ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਆਇਆ। ਇਹ ਮੈਂ ਦੱਸਦਾ ਭਾਈ ਸਜਾਦ, ਰਾਤੀ ਘਰ ਮੈਂ ਇਸ ਕਰੇ ਨਹੀਂ ਸੁੱਤਾ, ਘਰ ਭੈਣ ਆਪਦਾ ਜੋ ਆਈ ਤੇ ਹੁਣ ਜਿੰਨੇ ਦਿਨ ਘਰ ਰਹੇਗੀ, ਮੈਂ ਤੇ ਆਪਣੀ ਹੱਟੀ ਤੇ ਬਸ ਫੱਟੇ ਥੱਲੇ ਸੌਵਾਂ ਕਰਾਂਗਾ। ਹਾਂ ਜੀ, ਹਾਂ ਪੁੱਤਰ ਮੇਰਾ, ਹੁਣ ਇਹ ਦੱਸ ਕਿ ਤੇਰਾ ਮਾਮੂ ਜਾਨੀ ਤੇਰੇ ਲਈ ਕੀ ਲੈ ਕੇ ਆਇਆ? ਅੱਛਾ ਬਾਸ, ਬੜਾ ਬੁੱਝਿਆ ਬਈ, ਤੂੰ ਤੇ ਮੈਨੂੰ ਮਦਾਰੀ ਦਾ ਪੁੱਤਰ ਲੱਗ। ਐਲਫਾ ਬਿਸਕੁਟ ਖਾ ਤੇ ਜਾਨ ਬਣਾ, ਸਮਝਿਆ ਕਿ ਨਹੀਂ? ਮੈਂ ਕਿਆ? ਓ ਸ਼ਾਬਾਸ਼, ਚੱਲ ਸ਼ਾਬਾਸ਼ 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 ਮੇਰਾ ਪੁੱਤਰ। ਲੋ ਸਜਾਦ ਸਾਹਿਬ, ਪੰਜ ਕੱਪੜੇ ਦੇ ਗੰਢਾ ਫੋਲ ਕੇ ਇੱਕ ਮੈਂ ਇਹ ਵਨ ਪੀਸ ਕੱਢ ਕੇ ਲਿਆਇਆ, ਇਹਨੂੰ ਪਾ ਲਓ। ਓ ਨਹੀਂ ਯਾਰ, ਮੈਂ ਲੰਡੇ ਦਾ ਸੂਟ ਨਹੀਂ ਪਾਉਣਾ। ਪਾ ਕੇ ਤੇ ਵੇਖੋ ਭਾਈ ਜਾਨ, ਬਿਲਕੁਲ ਨਵਾਂ ਲੱਗਦਾ ਜੇ। ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਹੁਣ ਤੇ ਭੈਣ ਉਹਦੇ ਵੀ ਕਹਿ ਰਹੇ ਨੇ ਪਾ ਲੈ। ਗੱਲ ਸੁਣ ਸਜਾਏ ਦੇ ਤੱਕ, ਇਹਨਾਂ ਕੱਪੜਿਆਂ ਕੋਲ ਕਿਉਂ ਨਫ਼ਰਤ ਤੂੰ ਕਰਨਾ? ਜੇ ਤੂੰ ਇਹ ਜਾਣਨਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਕਿ ਕੱਪੜੇ ਕਿਹੜੇ ਕਿਹੜੇ ਲੋਕ ਪਾਉਂਦੇ ਨੇ, ਤੇ ਕਿਸ ਦਿਨ ਮੇਰੀ ਜਗ੍ਹਾ ਆ ਕੇ ਨਾ ਇਹ ਕੱਪੜੇ ਵੇਚ, ਵੇਖ ਕਿੱਡੀ ਕਿੱਡੀ ਲੰਮੀ ਕਾਰ ਆ ਕੇ ਖਲੋਂਦੀ ਹੈ। ਸਵੇਰੇ ਮਾਲਕ ਪਸੰਦ ਕਰ ਦਿੰਦੇ ਨੇ ਤੇ ਸ਼ਾਮ ਨੂੰ ਨੌਕਰ ਆ ਕੇ ਖਰੀਦ ਕੇ ਲੈ ਜਾਂਦੇ ਨੇ। ਤੂੰ ਯਕੀਨ ਕਰੇਗਾ, ਜਿੰਨੇ ਐਕਟਰ ਨੇ ਸਾਰੇ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਸੌਦਾ ਖਰੀਦਦੇ ਨੇ ਆ ਕੇ, ਮੁਹੰਮਦ ਅਲੀ, ਨਦੀਮ, ਵਾਹਿਦ ਮੁਰਾਦ, ਸੰਤੋਸ਼ ਕੁਮਾਰ, ਸੁਧੀਰ ਸਾਹਿਬ, ਅਸਲ ਬੁਖਾਰੀ, ਤੇ ਮਖੌਲੀਆ ਮਨੋਵਰ ਜ਼ਰੀਫ, ਕੈਸੀ ਕੈਸੀ ਜੈਕਟਾਂ ਪਾਉਂਦੇ ਨੇ, ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਇੰਗਲੈਂਡ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ ਆਏ ਹਾਂ, ਤੇ ਕਾਨਸਨ ਸ਼ਾਮ ਵਿੱਚ ਮਫਲਰ ਲਪੇਟ ਕੇ ਮੂੰਹ ਤੋਂ ਲੈ ਜਾਂਦੇ। ਠੀਕ ਹੈ, ਹੁਣ ਤੁਸੀਂ ਦੋਵੇਂ ਭਰਾ ਭੈਣ ਭਰਾ ਜਿੱਦ ਕਰਦੇ ਹੋ ਤੇ ਮੈਂ ਪਾ ਲੈਂਦਾ, ਦਿਲ ਮੇਰਾ ਹਾਲੀ ਵੀ ਨਹੀਂ ਹੋ ਕਰਦਾ। ਫਿਰ ਉਹੀ ਗੱਲ, ਮੈਂ ਕਹਿੰਦਾ ਨਹਾ ਕੇ ਨੂੰ ਪਾ ਲੈ, ਜਿਸ ਵੇਲੇ ਪਾਏਗਾ ਮਨ ਸ਼ਰਿਆਦਾ ਲੱਗੇਗਾ। ਸਜਾਦ, ਜੇ ਤੂੰ ਲੰਡੇ ਦੇ ਕੱਪੜੇ ਨਹੀਂ ਪਾਏਗਾ ਤੇ ਲੰਡੇ ਦੇ ਯਾਰ ਯਰਾਨਾ ਕਿਵੇਂ ਨਿਭਾਏਗਾ? Good morning, sir. Good morning, Mr. Sajjad sir. Please sit down. Thank you, sir. Ye hai Mrs. Bakhtiar, MA English. Ye hai Mr. Sajjad Haider, MA History. Adab hai. Ye aaj se hamare college mein history padhaya karenge. Ye hai aapka time table, Mr. Sajjad Haider. Thank you, sir. Mera khayal hai, sir, ਇਹ ਦੂਜਾ ਪੀਰੀਅਡ ਹੈ। ਜੀ ਹਾਂ, ਇਸੇ ਪੀਰੀਅਡ ਜਾ ਕੇ ਤੁਸੀਂ ਹਿਸਟਰੀ ਦਾ ਲੈਕਚਰ ਦਿਓ। ਓਕੇ ਸਰ, ਵਿਸ਼ ਯੂ ਦ ਬੈਸਟ ਲੱਕ। ਥੈਂਕ ਯੂ ਸਰ। ਅਟੈਂਸ਼ਨ ਪਲੀਜ਼, ਅਟੈਂਸ਼ਨ। ਸਾਰੀਆਂ ਕੁੜੀਆਂ ਕੰਨ ਖੋਲ ਕੇ ਸੁਣ ਲਵੋ। ਅੱਜ ਨਵੇਂ ਪ੍ਰੋਫੈਸਰ ਸਾਹਿਬ ਸਾਨੂੰ ਹਿਸਟਰੀ ਪੜ੍ਹਾਉਣ ਲਈ ਤਸ਼ਰੀਫ ਲਿਆ ਰਹੇ ਨੇ। ਕਿਉਂਕਿ ਅੱਜ ਪਹਿਲਾ ਦਿਨ ਹੈ, ਇਸ ਲਈ ਸਾਨੂੰ ਪੜ੍ਹਨ ਦੇ ਬਜਾਏ ਹਸੀ ਮਜ਼ਾਕ 'ਚ ਵਕਤ ਗੁਜ਼ਾਰਨਾ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ। ਤੁਹਾਡਾ ਕੀ ਖਿਆਲ ਹੈ? ਪ੍ਰੋਫੈਸਰ ਇਬਨੇ ਪ੍ਰੋਫੈਸਰ ਦਿਲ ਪਰੇਸ਼ਾਨੀ ਬਲਾਏ ਨਾ ਬਹਾਨੀ ਨਸੀਹਤਾਂ ਦਿਨਾਨੀ ਤਸ਼ਰੀਫ ਲਿਆ ਰਹੇ ਨੇ। ਗੁਡ ਈਵਨਿੰਗ ਸਰ। ਕਲਾਸ 10, ਆਈ ਐਮ ਸੋਰੀ ਸਰ। ਸਿਟ ਡਾਊਨ ਪਲੀਜ਼। Thank you.
लैक्चर शुरू करने तो पहला मैं अपना तारफ करा दें। मैनू सज्जाद हैदर कहने ते मैनू आलिया हैदरी कहंदे ने ते एवे फालिया खानदानी यानी कि तहसील फालिया दी रहन वाली ते एवे छालिया खानदानी यानी कि मेरी जबानी मिसालिया आली चाओ विल यू प्लीज सिट डाउन। थैंक यू सर। मिसालिया उस्ताद ते शागिर्द दरमियान एक फासला होंदा है, उन्हें कट करने की कोशिश ना करो। ओके सर, हुण मैं बिल्कुल नहीं बोलांगी। नहीं नहीं, मैं बोलन तो मना तो नहीं किया, क्योंकि मैं तारीख पढ़ाना आ, इसलिए तुसी मेरे को कोई तारीख का सवाल पूछो। यस, क्या तुसी दस सकते हो कि आज तो 100 साल पहला लंडे बाजार विच कि हुकूमत सी? जी जवाब दियो प्रोफेसर साहब। जी जी की पूछा तुसी? ऐ होई कि आज तो 100 साल पहला लंडे बाजार विच कि हुकूमत सी? मिसालिया तुसी मेरे को कोई तारीख का सवाल पूछो। माफ करना प्रोफेसर साहब, इस तारीख दे सवाल है जोग्राफिया दा नहीं। जिस सवाल विच हुकूमत दा जिक्र होवे ओनू तारीख सवाल कहंदे ने प्रोफेसर साहब। शट अप, तुहानू इस गल दा एहसास होना चाहिदा कि मैं इत्थे पढ़न नहीं पढ़ान आया वां। मैं अज तुहानू लैक्चर नहीं देंगा, जे कल भी तुहाडा इहो रहिया रहा ते मैं प्रिंसिपल साहब अगे तुहाडी शिकायत करांगा। आलिया तैनू की उसा चढ़ गया? वह बेचारा से अपनी जान छुड़ा के नसे है, जान छुड़ा के जाएगा किथे? मैं खुद प्रिंसिपल साहब के सामने शिकायत करांगी कि इन्हें साड़ी बेइज्जती की है। लबी कोटां दी आई है बहार वे कहका आजा आजा वे कोट। आहा आदि प्रोफेसर साहब की गल है, बड़ी छेती लचकर दे के आ गए, खैर देगी की दसा यार तेरे लंडे दे सूट ने जीत करवा दिता। कदों दी गल है? अज दी गल। कोई मसले मसाले फर्दन फादर क्यों किसा किन्ने कुड़ियां कॉलेज दी कुड़ियां ने मैं लंडे दे सूट च वेख के मेरा मजाक उड़ाना शुरू कर दिता। बड़ी मुश्किल नाल जान छुड़ा के नस्या उत्थों। तेरा साथ नहीं उखड़े है और यार सजाद, मैं तेरे किसी दफा समझाया और बड़े बड़े अमीर लोग गुलबर्ग तो लंबी लंबी कारा लैके लंडे बाजार च आते हैं, लम्मा माल खरीद के लै जाते हैं। इस तरह सारिया कारा के शीशे टुट जाने चाहिए। इस गले कि वो लोग सारे सूट लंडे से पाते हैं। फिर मैं कई दफा समझाया तेन, तो तू दलील इस गले है कि तू पैदल से सड़क सवार। फिर मैं कई दफा समझाया भलिया लोग जिस वे घरों निकल गले चो आराम में जाकर बाजार से छूट ला दिया कर, ना किसी को खलोवेगा ना दलील होवेगा, यह फायदा पता की होगा? तेरे पट पिनी भी तैयार हो जाएंगे, अगो कॉलेज के मुकाबले शुरू होने दौड़ा जो फर्स्ट आएगा है लोगों ने पता कहना प्रोफेसर ने हर ने हर
बिल्कुल ठीक कहते हो, पर अगर मैं ना लड़कियों की शिकायत में रद्द कर दिया तो स्ट्राइक कर देनगियां, इधर भी तोड़ी ते कॉलेज दुआ दी बंदा नहीं। फिर तुसी की चाहते हो सर? मैं देखो चाहना वा कि तुसी लड़कियों को माफी मांग लो ताकि सांप भी मर जाए ते लाठी भी ना टूटे। माफ करना प्रिंसिपल साहब, मैं इस मुहावरे का कायल नहीं। मेरा तो यह असूल है कि सब मरना चाहिए, लाठी पावे टूटी क्यों ना चाहे। आई एम सॉरी मिस्टर सज्जाद, इस बार कुछ चारा नहीं, एक कॉलेज की इज्जत का सवाल है। आप माफ सो सारी मिस्टर प्रिंसिपल, मेरी भी इज्जत का सवाल है। मैनू इत्थे वेख के तुहानूं हैरत ही नहीं दुख ही होया होगा, पर यह सुन के तुहानूं खुशी होगी मैनू नौकरियों कढ दिता गया। मेरे कोलों मेरी नौकरी खोई गई, जुबान नहीं। मैं तुहाडे सवाल का जवाब देन आया मिसालिया। तुसी मेरे कोलों पुछिया सी कि अज तो 100 साल पहला लंडे बाजार च किहदी हुकूमत सी, जवाब जरा गौर न सुनना ताकि फिर कभी मेरे जैसे किसी गरीब प्रोफेसर ना तुहानू इस किस्म का सवाल करने की जरूरत महसूस ना हो। आज तो 100 साल पहला लंडे बाजार अमीर लोगों की हुकूमत से, आज भी ताड़े ने लोगों की हुकूमत है। जे गरीब आदमी अपना तन ढकन लंडे का कोट पा लवे तो तुसी नफरत दी नजर वेखते हो, जे ओही कोट ताड़े तन ते आ जाए ओ, लंदन तो भेजा हुआ मामू जान का तोहफा बन जाता है। गरीब आदमी तो लंडे का कोट खरीदने तो पहला सोचता है, पर तुसी किसी का मजाक उड़ाने तो पहला कुछ नहीं सोचते। ताड़ियां नजर किसी गरीब का तन ढकन वाले कोट तक तो पहुंच जाती ने, काश एह नजर उस कोट से कदम अगे चल के वेखन जिथों दिल का वीराना शुरू होता है। इस वीराने एक लंडा बाजार है, उस लंडे बाजार इत लोग कोट खरीदने वास्ते आते जाते रहते हैं, पर दिल के इस लंडे बाजार नाकाम सरता खून डुबी हुई तमन्नावां दुलगते हुए अरमाना के ढेर लगे हुए ने, पर इन्हों का कोई खरीदार नहीं, कोई खरीदार नहीं, कोई खरीदार नहीं, पर इन्हों का कोई खरीदार नहीं, कोई खरीदार नहीं, कोई खरीदार नहीं। कौन खरीदार है भाई, कौन खरीदार है भाई, कौन खरीदार है? लेडीज कोट ब्लू कलर। रुक जाओ बेगम साहिबा, इस बाजार विच बढ़िया बढ़िया वड़िया बेगमात बेगम कोट तो कोट खरीदने आंदियां। तू सानू की समझे, असी किसी बेगम को लो काटा?
माशाला माशाला चश्मे बंदूक तुसी आप बड़ी वड्डी बेगम हो। फर्क सिर्फ ये कि तुसी कोट खरीद लगे कुछ जरूरत तो ज्यादा शर्मान रहे हो ते ओ कोट खरीद लगे फखर महसूस कर दिया ने। शर्म ते औरत दा जेवर हुंदा पाई साहब। बिल्कुल ठीक है जी, शर्म हया औरत दा जेवर है, पर अजकल दी औरतां ने ए जेवर वेच के सुरखी पाउडर लिपस्टिक बेल बॉटम ते ए मैक्सियां खरीद लेती हैं। चल चल बहुत ही बकवास ना कर, कोट दी कीमत दस। ओ जी मैं माफी चाहना। अर्ज है बेगम साहिबा, कल तक ये कोट बड़ा महंगा सी, अज दी गल तो बाद ए कोट बड़ा सस्ता हो गया। ये कोट जिस गंड चो मैं कढ़िया वो गंड इतों के मशहूर ताजर ने अकरम खान असलम खान बड़ा अच्छा माल वेचते हैं, बड़ा सस्ता माल वेचते हैं, बड़ा बेदाग माल वेचते हैं, उन्होंने को लिया। इस गल मैं इस कोट की कीमत सस्ती रखी है। इस कोट की कीमत है दस दस के दस नोट। हाय हाय ऐनी कीमत। देखो बेगम साहबा मैंने भी डराता, आप भी डर गई, उरे जो डिगना पैना। अर्ज है कि बच्चों लिए व्डिया औरतों लिए भूआ और ये खास रियायत रखी है। तुम ऐसा करो 20 रुपये दे दो, 80 रुपये तुम छे, तुम भी बाल बच्चेदार हो, और हफ्ते तक मैं भी बाल बच्चेदार हो जाना, ख्याल रखना चाहिए। मेहरबानी अल्लाह जी। डरो ना डरो ना, ये ना कोई चीता है ना चीते का बच्चा, ये मेरा शागिर्द है। गर्म घगरी दलो ना थी मर्जी है को भी इस कोट की कीमत बच्चे समेत है को भी कोट खरीद वाला है कौन। हाँ सुनो भाई जी, इतने औरतों के बच्चों लिए खास रियायत है, प्रोफेसर लिए नहीं। मजाक छड़ यार, ये एलाफड़ मजाक छड़ देते हूं। दस छुट्टी हो गई? छुट्टी तो जाने हूं हमेशा लिए हो गई। क्यों कॉलेज की छत डिग पी, यानी हूं तू उल्टा मैं मजाक कर लग पे? नहीं यार, नौकरी जवाब मिल गए। नौकरी जवाब मिल गए? वही यार जवाब मिल गए तो की हो गया, एवं दिल ना हौला कर लिया कर यार। कम से कम मेरे होंगे ना तेन कोई फिक्र नहीं करना चाहिए। गल सुन, सुनया नहीं हुई वो एक दर बंद तो हजार दर खुला। और कैम हो एवं छोटी छोटी गलों तो कम ज्यादा हो जाए। और शेर चल पुत्र अपनी खालो तो रख, इस अगर हाफ सड़ चाह लै के आकवास शुरू कर। रही है मैं बड़ा जुलम किया रोजी, वो बड़ा दुखी इंसान से। लो हो सुनो, मैं क्या जी किधर दिल दिन दे बैठे हो रोजी? जी जाने रोजी, मेरा मतलब है तेनू कि मैं पता लगी है कि वो दुखी है। जो मेरे सवाल का जवाब दे रहा है उस वेले मैं उसके चेहरे से गर्दिशे हालात में कह कहे लादिया वेख्या। जो मैं उसकी अखां विच तकिया तो मैं उत्थे नाकाम हसरतों के सिवा होर कुछ नजर ना आया। यह तो बड़ा बुरा होया। खैर वह बेचारा किसी होर कॉलेज नौकरी कर लेगा। दुख भी तो ऐसे गल है रूसी कि वह मेरी शिकायत कॉलेज तो निकलिया तो हूँ उन्होंने किसी होर कॉलेज में भी नौकरी नहीं मिलेगी। फिर तो वास्ते कुछ सोचना ही पेगा। की ख्याल है जी उन्होंने? ए नामुमकिन है। की नामुमकिन है? कुछ मैंने भी तो दस की ख्याल है जी असी उन्होंने? नहीं नहीं नहीं, ए भी नहीं हो सकता। कुछ बोलते सही ए भी नहीं हो सकता, ए भी नहीं हो सकता। मेरा मतलब है कि तू ओदी ट्यूशन रख लै। वो मारा अल्लाह बख्शे बेटी, किन्नू मारे खुद ना खुद। आलू जान प्रोफेसर ने आलिया नु मारे है बाजार से खुद। केड़े प्रोफेसर दी मजाल है कि मेरी धी नु मारे? मैं कॉलेज च चंदा देना बंद कर देंगा खुद बखुद। कसूर साडा ही है अब्बा जान, चूंकि असि पढ़ाई च नलायक हाँ इसलिए प्रोफेसर साहब ने सानू मारिया भी ते नाले नाराज भी ने। अच्छा अच्छा ए गल है ते बेटे तू घर च किसी प्रोफेसर को क्यों नहीं पढ़ लेंदी खुद बखुद? अल्लाह ताड़ा भला करे बाजार से खुद। खालू जान एह ते एक तरीका इम्तिहान पास होने का। आलिया बेटे तेरी नजर च कोई प्रोफेसर जी शह है तो सही? किथे जी? मेरा मतलब है अगर है तो उन्हें बुला ला खुद बखुद। नहीं अब्बा जान तुसी आप ही गल करो। ओ नहीं बेटे नहीं नहीं, नहीं। अल्लाह बख्शे तेरी मां नू ओ क्या करदी सी के जिदा काम उन सजे होर करे ते नौबत वजे। अब्बा जान तानो अम्मी जान दा वास्ता अल्लाह बख्शे तेरी मां नूं ओदा वास्ता देख के तू मैनूं मजबूर कर दिता है। मैं सवेरे जावा जरूर जावा। हुण तुसी जाके आराम करो ते मैं भी जा के सोना ऐनक ला के खुद खुद। शिकारी मेरे न
इश्क दे मारिया नू छड़ के न जाए नी दिल तेनू दिता है तू इनू ना गवाए नी इश्क दे मारिया नू छड़ के न जाए नी छड़ के न जाए तेरे मुखड़े ते हो सोने मुखड़े ते लग दे प्यारे प्यारे है तोरे नैना गजर बिनकारे हो तोरे नैना गजर बिनकारे तोरे नैना तोरे नैना तोरे नैना तोरे नैना है तोरे नैना गजर बिनकारे हो तोरे नैना गजर बिनकारे नेड़े होके सुन मेरी दसा तेनू गल नी तक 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 करे दिल अज कल नी नेड़े होके सुन मेरे दसा तेनू गल नी तक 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 करे दिल अज कल नी दिल अज कल तेनू कहंदा नहीं हो वेद कहंदा नहीं डर दे मारे मारे है तोरे नैना गजर बिनकारे हो तोरे नैना गजर बिनकारे मोरे मन आते चल गए नारे आरे है तोरे नैना गजर बिनकारे कजर बिनकारे कजर बिनकारे कजर बिनकारे कजर बिनकारे हो तोरे नैना कजर बिनकारे फसल दीना फसल दीना यारो मैं पर्स ले आएगा लाओ साहब जी ये पर्स मेहरबानी मेहरबानी ए अल्लाह बख्शे मेरी मरहूमा बीवी ने पर्स बहुत पसंद से इस वजह नाल मनू भी बहुत पसंद है खुद ब खुद मेरा ख्याल है कि गड्डी च तुहाडे नाल 300 रुपया महाना तय पाया सी जी हाँ ते मैं मान लिया सी मेरी बीवी भी मेरी हर गल मान लैंदी सी खुद ब खुद जी ऐ लो 300 रुपया पेश की ते तुसी मेरी बच्ची नू पढ़ाना शुरू कर दे शुक्रिया जी लेकिन ए ते ज्यादा पैसे ने जी 500 रुपया जी 500 जी
यू आर वेरी डिसेंट वेरी ऑनेस्ट। अच्छा तो हम तुझे प्राण शुकार दो। अच्छा जी अच्छा तेन पढ़ाने लई मैनूं इत्थे बुलाया गया। माफ करी मसालिया, तेरे एक सवाल का जवाब देने लई मैनूं कॉलेज की नौकरी छड़नी पई सी। जे हुण तू मैनूं कोई दूजा सवाल कर दिता तो शायद मैं उहदा जवाब ना दे सकां। मामू जान आ गए वेख। बेटे मेरे चांद मामा जी मेरे ऊपर जी चलिए आ जाएंगे बेटे। पहले तो दवाई पी ले। मैं दवाई पियूंगा, पहले मेरे अबू जी नु बुलाओ। अच्छा बेटे जरूर बुलावांगा तेरे अबू। किसको मुबारक साहब, आज गाना सुनने का मूड नहीं। आज ते वाह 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 की हसबे हाल शेर क्या शायर ने, आओ हुस्ने यार की बातें करें, जुल्फ की रुखसार की बातें करें। हाँ है की पे करते कुछ शर्म करो, उस्ताद बैठे हैं। उस्ताद बैठे ने देर से उठ कर ले आ जाओ। बाबा सज्जाद हैदर साहब सानू सीधा रस्ता किने वखा दिता है। उस मासूम बच्चे ने जिधर रोन की आवाज तेरे कना ना टकरा के ऐसे गुरुआ की छंकार गुम अगवा दी, उस मजलूम जी ने जिदे अरमाना तू दिन दिहाड़े लुट के ते रात दे नेरे चे लुटा रहे। अच्छा तू एक सीधे साधे ते अनपढ़ आदमी ते अपनी तालीम का आरोप जमाना है। जे मैं तेन अनपढ़ ते अपने आप न पढ़िया लिखा समझता फिर तेन अपने इन्ना करीब न कर लेता। तू मेरी मासूम भैन धक्के मार के घरों बहर कर दिता पर मैं तेरे कोई शिकायत नहीं की। हूं कम अज कम उस बच्चे का ख्याल कर जिदी जुबान ते हर वेले तेरा ना है जरा तेरी जुदाई तर तर के बीमार हो गया। मतलब की गल कर सजाद, ना मैं किसी का प्यो तो ना को मेरा पुत्र मर जाते हो। बाबर तो टगे की दलील दी ने तेरे को तेरी इंसानियत खोली। उस गल कर सजाद, दलील दी नहीं तेरी भैन होगी। बाबर अज तू बिल्लू का प्यो प्याप का रखावत ना तू। खूबसूरत जिहा जोड़ा चाहिए है। कादा कबूतरा दा? नहीं मैम कपड़िया का। अज रात साढ़े क्लब फैंसी ड्रेस शो है। वो की हुंदा? मेरा मतलब है कपड़िया की नुमाइश, तू भी उत्थे जरूर आई। रावी दे कंडे? क्यों गोते दे रहे हैं? ओ नो मैन, रावी मैन लेकिन वो सारे एकदम जेंटलमैन बिल्कुल शरीफ आदमी। बाबा शरीफ आदमी इस दुनिया च लभना बड़ा मुश्किल है। मैं समझना तुम बड़े खुशकिस्मत तो शरीफ आदमी मिल गए। अच्छा उसे आने वास्ते तू कोई एह जहा जोड़ा पाए जो उसे किसी भी साहब ने ना पाया हुए। एहजा जोड़ा फिर लंगोटी बन के आ जाए। ओह नो मैं समझ गया, एहो जे जोड़ा पा के आवा जरा किसी साहब ने नहीं पाया होगा तो तुम अपने जोड़े मिला दो। लाओ जी पसंद फरमाओ। एक जे
शर्मिंदा मैं पे कर दो कीमत दे दो जेडी पहले देंदे होंगे Ladies and gentlemen, Miss Mather. Miss Rosie. अपने आप नू भुन लिया कालिया कुकड़ा जा उधर चल जा लेडीज एंड जेंटलमैन पहला इनाम हासिल करने वाले खुशकिस्मत का नाम बुझो हूं भला की है मैं तुम दसना मिस्टर जॉनी दूजा इनाम हासिल करने वाली है मिस माथर डार्लिंग फर्स्ट प्राइज तुमको मिलना चाहिए था ऑल राइट आई विल सी दिस ब्लैक मैन फर्स्ट प्राइज विनर चाहे साहब कौन है भाई गल तुम पहला इनाम मिले कुछ मैनू ही लाओ जा मिया काम कर चाहे साहब मेहरबानी तेन हूने ला दे हूने जी चल मिया मैं पग ला बेवकूफा जेड़ी चीज मंगी थी सिर चुका के मंगी थी खाना खराब दा पुत्र इनाम ला पड़ा पाके जा तू ना जा तू और गल सुन पुत्र फिर जरूरत हो फिर मेरे को आ जाई बड़ी रकम है मेरे को इनाम ला ओए ट्विंकल ट्विंकल लिटिल स्टार हाउ आई वंडर व्हाट यू आर हाउ आई वंडर व्हाट यू आर ओए ट्विंकल ट्विंकल लिटिल स्टार हाउ आई वंडर व्हाट यू आर हाउ आई वंडर व्हाट यू आर यू फूल सारी दुनिया है फूल बलिए सारी दुनिया है फूल बलिए सब तो जवानी बिच
प्यार दी भूल बलिए हुंदी प्यार दी भूल बलिए ओए ट्विंकल ट्विंकल लिटिल स्टार हाउ आई वंडर व्हाट यू आर हाउ आई वंडर व्हाट यू आर समझे मैडम व्हाट सीधा कर दूं मैं बट बलिए सीधा कर दूं मैं बट बलिए तू मैं यूरप दी ते मैं माजे तजट बलिए ते मैं माजे तजट बलिए ओए ट्विंकल ट्विंकल लिटिल स्टार हाउ आई वंडर व्हाट यू आर हाउ आई वंडर व्हाट यू आर ओके आई विल शो यू समथिंग एल्स वखाओ हिप्पी या या लाओ जैक एंड जिल वेंट अप द हिल टू फेच अ पेल ऑफ वाटर ओए जैक एंड जिल वेंट अप द हिल टू फेच अ पेल ऑफ वाटर ओए जैक एंड जिल वेंट अप द हिल यू इडियट मैं नहीं तू है इडियट बलिए मैं नहीं तू है इडियट बलिए कुड़ी होके पिए विस्की नाले पिए सिगरेट बलिए नाले पिए सिगरेट बलिए ओए ट्विंकल ट्विंकल लिटिल स्टार हाउ आई वंडर व्हाट यू आर हाउ आई वंडर व्हाट यू आर व्हाट प्लीज ऐथे आना आने वाली थां ते तेरे कोल बंगलो मेरे कोल क्वार्टर ओ तेरे कोल बंगला बल्लो मेरे कोल क्वार्टर मैं मनोवर पाकिस्तानी पाकिस्तानी तू है आशा माथर ओ सिद्धी होके पानी मंग ले क्यों मंगनी है वाटर बल्ली है क्यों मंगनी है वाटर उफ व्हाट यू वांट आई वांटे चान समय मजी आई वांटे चान समय मजी मेरे नाल पा पंगड़ा पा पंगड़ा फिर दसा तेन डान समे मजी फिर दसा तेन डान समे मजी मासूम ने अपने मजाजी खुदा से सुपुर्द करन आई हां इसलिए के खुदा कुल पहुंचन तो पहला अपने पियो दी शक्ल से देख लवे बच्चे दी बीमारी दे बहाने कल तेरा प्राण बेइज्जती कर गया सी अरे तू आ गई है मेरा प्राण ताडी की बेइज्जती करेगा उस बेचारे दी इज्जत ते तुसी मिट्टी च रोल दीती है बकवास बंद कर ओ इज्जतदार है कदा सी दो टके रात दे उसी दो टके दे आदमी दी बहन दा चहेज बेच के तुसी उस औरत नु खवाता है जिन्नु औरत कहन जावे शर्म आंदी है शर्म जे तेरी अखां शर्म शर्म होती तो तू दूजी बार इस घर पैर ना पांदी जावांगी पर अपने परा दे मुंडे हाथ सिर्फ अपना बाल पावांगी तोड़े बच्चे दा नहीं संभाल लो इनू चुक ले इनू ए मेरा पुत्र ले अम्मी जी बकवास बंद कर
मेरे प्राण जिस दिन अपनी गैरत तुहाडे हवाले कीती सी उदों तुहानूं घर बनाउण दा शौक सी ते अज तुहानूं कंजरां दे कोठे ते जाण दा शौक है। बकवास बंद कर दे तू जो जी चाहे कह सकना बाबर कि अगले जमाने च लोग तिया से पैदा होंगे उन्होंने गला क्यों कुर्ते होंगे स भैन होंगी तेरा पनोईया तेरी भैन के मुंह से भैन का ना सुनते तू मेरे मुंह से चपेड़ मारती है हालांकि टाइम नहीं पर मैं तेरे मुंह से चपेड़ नहीं मार सकता वो इसलिए मैं इस बदनसीब का भरा हूं आप आ चलिए आप तो तू रो क्यों नहीं भैया दिलू सवेर का खामोश है मैं बड़ा ही बुलाया है पर ये बोलता नहीं तुझे इन पूछो मेरे नाल नाराज क्यों है मेरे नाल नाराज क्यों है भाई जो फिर बेटे तू बड़ा सख्त बुखार है मैं डॉक्टर को लेके जाता भाई जान मेरे बीमार मास्टर खेत वापस लेके आना भाई जान फिक्र ना कर आप ना दिल में सच्ची ठीक हो जाए परवरदिगार एक बदनसीब थी बेकार बहन से मजबूर मां की चोली अपनी रहमत नाल पार दे पाक परवरदिगार पर दे डॉक्टर साहब इन्हें तो डबल नमूनिया है कंपाउंडर यस सर जल्दी ना इंजेक्शन तैयार कर दो डॉक्टर साहब ऐसे ले दी जान बचा लो मैं तड़ी पाई पाई अदा कर देंगा की मतलब मतलब मेरे को ऐसे पैसे नहीं मैं तो वादा करना ऐसे ऐसे मासूम की जान मौत बजे को छुआ लो देख मिस्टर खराते अस्पताल नहीं जे इस मुफ्त इलाज कराना है तो किसी खराते अस्पताल ले जा सुनिए डॉक्टर साहब बच्चे का इलाज तुसी करो बिल मैं पे करांगी माफ करना मैं किसी दौलतमंद की हमदर्दी नहीं चाहिए परवरदिगार जिस मां के कदमा इस तू जन्नत की बशारत दी हुई है और जिस मां के सीने दोजख की अग बलती पई है मां के अथरू तो इस अग नहीं बचा सके तेरी रहमत इस अग नू ठंडा कर सकती है परवरदिगार तू बड़ी छेती की है बिल्लू घर जाके मां को मेरी शिकायत कर ले तू कि तेरा मामा तेरे लिए कुछ नहीं कर सके कुछ नहीं कर सके कुछ नहीं कर सके मेरा बच्चा अरे बिल्लू मैं तेरे गुड्डी लेके आया घोड़ा लेके आया रिछ लेके आया बंदर जरा टक टक टोल भी जाता वो लेके आया बड़ी सारी चीजा लेके आया बिल्लू बेटा कितने तू बिल्लू बिल्लू आप तो भैन आप बिल्लू कितने बिल्लू की तबीयत ज्यादा खराब हो गई थी भाईजान उन्होंने डॉक्टर के कोल ले गए ने कमाल हो गई देख ना साडे बिल्लू का अल्लाह रख है तबीयत खराब हो गई तो की हो गया उन्हें इंशाल्लाह ठीक ठाक होकर घर आ जाएगा तो जरूर वाली कड़ी गल है जानी पाए बिल्लू की कमीज सड़ गई है कमीज सड़ गई ओहो अरे आपका मैं अगली मैं नवा जोड़ा लेके आया है किदा सोना नहीं एक कमीज बिल्लू नु बड़ी पसंद थी
आपका गल सुन बच्चे लिए गल नहीं करी दी बच्चों का की होंगे देख ना नवा जोड़ा वेखेगा तो सारी चीजा भूल जाएगा पहली कमीज भी भूल जाएगा नाले ए, मैं गुड्डी लैके आया यह बाहवा लैके आया घोड़ा लैके आया एडिया फिर मैं खड़ौने लैके आया जिसमें साडा बिल्लू वेखेगा एडा खुश होगा एडा खुश होगा कि तेन भी अपने सारे काम भूल जाएंगे ना मेरी बीबी भैन मैं हंस के वहा चल आपका हंस भी तेन मेरी जान की कसम हंस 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 शाम हंस हंस मेरी भैन बिल्लू मैं तेन अंदर लैके किस तरह जावा बिल्लू तेरी मां ने तेरे लिए खिलौने लैके बैठी हुई है और तू की बता दा अपना खिलौना तक देर ने त्रोड़ दिता ताज बंद कर दे यार जनादा रे वो है कि जनादा ना बंदा ही कोई नहीं मैंने तो हराम का बच्चा मालूम होता है की गल है बाबू जी बच्चे नु दफन करना है सौ का नोट कटो उन्हें कबर कट देने यदा मतलब है कब्रिस्तान की जमीन विकती है बाबू जी जमीन नहीं इंसान ही विकते जे की मतलब मतलब है वे गुनाह छुपाने लिए माल से खर्च करना ही पैंता है बकवास बंद कर तुहानू लोगों इस मौत की बस्ती रह के भी अपनी मौत भुल गई है मैं आप कबर कट लेना और माल कट है बाबू नहीं तो लै जा गुनाह की पढ़ो इसे कंधे नारे छोड़ दे बच्चे ने कफन से एक बोतल का बंदोबस्त मैं खुद कर देना मेहरबानी बाबा जी सबर कर पुत्र
आदमी है थानेदार साहब, बच्चे ने इतने तुसी दफन किया जी। किदा बच्चा सी? मेरी भैन का बच्चा। जनाजे नाल मोहल्ले वाले क्यों नहीं आए? ए ना पुछो थानेदार साहब, ए ना पुछो। तुहानू ए साबित करना पिया कि बच्चा तुहाडी भैन का सी। अच्छा थानेदार साहब आओ मेरे नाल। लगती लगती थक गई हूं। ये तेरे वाले च मिट्टी किन्ने पाई है? तेरे कपड़े क्यों मैले ने? बिल्लू तेरा जानी मामू तेरे वास्ते बहुत खड़ौने लेके आया है। वो कोड़ा भी ले आया है। तू कोड़ा मंगिया सी ना? तू कोड़ा मंगिया सी ना कोड़ा? Thank you.
दिन चार सजना बाकी रहना अल्लाह दा ना ए दुनिया दिन चार जना बाकी रहना अल्लाह दा ना दुख दर्दा नू भुल जा बंदिया एथे एक दिन सब ने मरना नामे अली नाल सब दुख टल दे एथे की ते ओथे की एक तारा बोले अली अली जग सारा बोले अली अली एक तारा बोले अली अली जग सारा बोले एक तारा बोले जग सारा बोले एक तारा बोले जग सारा बोले एक तारा बोले यार जानी मैनू भी लंडे बाजार च नौकर करवा दे तो यार सजाद अकल नू हाथ मार तू लंडे बाजार च नौकरी करें इहदे च अज वाली गल ही केड़ी है मजदूरी तो करनी है ना ओ पर यार मजदूरी मेरे वर्गे अनपढ़ करदे ने तेरे वर्गे पढ़े लिखे नहीं तालीम इसलिए हासिल की जाती है जानी कि इंसान इलम की रोशनी नाल दुनिया दी सुनहरी कोठरी च पई हर चीज़ नू पछाण सके पर यार ये तो ठीक है पर जब तक मैं अपने आप नूं पढ़िया लिखा समझदा रहा मैनू दो वेले दी इज्जत दी रोटी मुयस्सर नहीं हो सकी जांदी मैं उन्हां डिग्रियां नूं दफन कर देना चाहना जिहड़ियां मेरे मासूम धनेवें दी जिंदगी नहीं बचा सकी मैं तो चिट्टा अनपढ़ जानी बिल्कुल अनपढ़ मैनू मजदूरी करन तां ना रोक मजदूरी ते मौला कायनात ने कीती सी हालांकि आज सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन्होंने मतलब फरमाया कि अना मदीना तो लिल में वाली बाबो हा गल सजाद यार जे तू मजदूरी करनी है ना तो बाबा मजदूरी कर ले पर मैं तेन अपनी दुकान से नहीं रखा यह अपने लंडे बाजार के अपना है ना मोहम्मद आरफिन ब्रादरस ओरी दुकान से मैं तेन मुलाजम करा दिना बंदा भी नेक है बगर से तनखा भी दिता तो माल भी अच्छा बेचता है तो बाबा साड़ी दुकान का की असं टाकियों बच्चे रेट देने पार्टियां पुरानी जुराबा रफू करा के बेच देने बहरहाल मैं तेरा करैक्टर नहीं खराब करना चाहता उस दुकान से मुलाजम हो जाए आलिया कितने एक कोट खरीदना नहीं मैं नहीं इतना उतरना फिर तू गड्डी पांच मिनट मेरा इंतजार कर मैं हूँ नहीं आनी पर छेती आ जाए ओके फ्रेश कोट ताजे कोट $100 जानी $100 दो जानी कौन है मैं क्या तू खाब वेख रहा से खुदकुशी कर रहा से की दसा जान मैं खाब पे वेख रहा सा हॉलीवुड के बिच बटला काश्ता दे नाल मेरा कोट का सौदा हो रहा है वह कह रहे थे $50 मैं कह रहा सा नहीं ये अच्छा पीस है $100 सौदा तय हो गया मैंने पैसे देने लगा तो तू आके मैंने उठाता तू मेरा $50 का नुकसान किया $100 का नुकसान किया पांच मिनट तू लेट नहीं आ सकती एक पीस से भी बेच लें वेल मैन मैंने कोई चंगा जहा कोट दे चंगा जहा कोट तो फिर अंदर चल क्योंकि जो अच्छी चीज है हमने कोठरी में सांभ के रखी है कम ऑन आज तशरीफ रखना अल्लाह सब का बड़ा साथ लो जी मेम साहब ये जरा मुलाकता फरमाओ ओ कोट पीस है जेडी के हॉलीवुड के मशहूर हीरोइन एलिजाबेथ टेलर ने पाया सी जेब दे विच एक रुका निकले और लिखा सी कि कोट एक दफा गुसल खाने मेरे हथों जा पाया सी उस तो बाद मैं नहीं पाया हूँ पान के नसीबा वाले मुलाकता फरमा मैं कह जी अल्लाह बख्शे सेठ साहब नजर आ रहे तबीयत उन्होंने ठीक है वेल मैन उन्होंने तबीयत जरा खराब है ठीक है जी जरा कोट ते वेखो हाथ के दंद के बटन लगे ने खूह वर्गियां डोंगियां जेबां ने रेशमी अस्तर लगा है जरा मुलाजत माफ करना जी मेरा मतलब है तो मैं ठंडा मुगावा के गर्म जी कुछ नहीं अच्छा जी तो फिर
ਇਹ ਪਸੰਦ ਤੇ ਫਰਮਾਓ ਮੈਂ ਤੇ ਕੋਈ ਚੰਗਾ ਜਿਹਾ ਪੀਸ ਵਿਖਾਓ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਚੰਗਾ ਪੀਸ ਕਿੱਥੇ ਮਿਲ ਸਕਦਾ ਕੀ ਮਤਲਬ ਮੇਰਾ ਮਤਲਬ ਹੈ ਜੀ ਇਸ ਤੋਂ ਅੱਛਾ ਪੀਸ ਹੋਰ ਕੀ ਹੋ ਸਕਦਾ ਜੀ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਕਿ ਮੈਂ ਇਸ ਤੋਂ ਵੀ ਚੰਗਾ ਵਿਖਾਓ ਮੈਨੂੰ ਆਪਣੀ ਨੌਕਰਾਨੀ ਵਾਸਤੇ ਚਾਹੀਦਾ ਅੱਛਾ ਨੌਕਰਾਨੀ ਵਾਸਤੇ ਚਾਹੀਦਾ ਜੀ ਠੀਕ ਹਾਂ ਜੀ ਅੱਛਾ ਦਾਣਾ ਅੱਛਾ ਪੀਸ ਕਿੱਥੇ ਦੇ ਮੇਰੀ ਜਾਨ ਆਹਾ ਲਓ ਜੀ ਮੇਮ ਸਾਹਿਬ ਮੁਲਾਕਤਾ ਫਰਮਾਓ ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਪੀਸ ਹੈ ਨਾ ਇਹ ਗੰਢ ਚ ਬਚ ਕੇ ਨਹੀਂ ਆਇਆ ਸਪੈਸ਼ਲ ਡੱਬੇ ਚ ਬੰਦ ਹੋ ਕੇ ਆਇਆ ਸੀ ਉੱਤੇ ਸੀਲ ਲੱਗੀ ਸੀ ਹੈਂਜੀ ਇਹ ਲਓ ਇਹ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੇ ਨੌਕਰਾਂ ਨੂੰ ਦੇ ਦੇਣਾ ਜੇ ਉਹਨੂੰ ਪਸੰਦ ਨਾ ਆਇਆ ਤੇ ਬੇਸ਼ੱਕ ਆ ਪਾ ਲੈਣਾ ਕਿਉਂਕਿ ਮੇਰਾ ਖਿਆਲ ਹੈ ਤੁਹਾਡਾ ਨਾਪ ਤੁਹਾਡੇ ਨੌਕਰਾਂ ਨਾਲ ਮਿਲਦਾ ਜੁਲਦਾ ਹੋਵੇਗਾ ਜੀ ਜੀ ਉਹ ਤੇ ਠੀਕ ਹੈ ਪਰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇਹ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਪਤਾ ਲੱਗਿਆ ਕਿ ਮੇਰਾ ਤੇ ਮੇਰੀ ਨੌਕਰਾਨੀ ਦਾ ਨਾਪ ਇੱਕੋ ਹੀ ਹੈਗਾ ਦੇਖੋ ਜੀ ਮੇਮ ਸਾਹਿਬ ਅਰਜ਼ ਹੈਗੇ ਕਿ ਤੁਹਾਡੇ ਵਰਗੇ ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਅਮੀਰ ਲੋਕ ਇਸ ਲੰਡੇ ਬਾਜ਼ਾਰ ਜਾਂਦੇ ਹਨ ਨਾ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਪ ਅਕਸਰ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਨੌਕਰਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਮਿਲਦੇ ਜੁਲਦੇ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਖੈਰ ਤੁਸੀਂ ਛੱਡੋ ਇਹਨਾਂ ਗੱਲਾਂ ਨੂੰ ਤੇ ਇਹ ਲੋਕ ਹੈ ਤੁਸੀਂ ਪਾ ਕੇ ਦੇਖੋ ਨਹੀਂ ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਪਾਣਾ ਮੇਮ ਸਾਹਿਬ ਪਾ ਲਵੋ ਇਹ ਕੋਟ ਹੈ ਕੋਈ ਜੱਫੀ ਤੇ ਨਹੀਂ ਮੇਰਾ ਮਤਲਬ ਪਾ ਕੇ ਵੇਖੋ ਪਤਾ ਲੱਗੇ ਫਿੱਟ ਹੈ ਜਾਂ ਨਹੀਂ ਫਿੱਟ ਖੁੱਲਾ ਹੈ ਤੰਗ ਹੈ ਗਰਮ ਹੈ ਠੰਡਾ ਹੈ ਹੌਟ ਹੈ ਜਾਂ ਫਿਰ ਦੇਖੋ ਪਾ ਕੇ ਦੇਖੋ ਸਭ ਬਸ ਵੈਰੀ ਗੁੱਡ ਤੁਸੀਂ ਬਾ ਆਹ ਗੁੱਡ ਵੈਰੀ ਗੁੱਡ ਵਾਹ ਜੀ ਵਾਹ ਵਾਹ ਲਓ ਜੀ ਹੁਣ ਦੱਸੋ ਇਸ ਕੀ ਨੁਕਸ ਹੈ ਬਾਕੀ ਤਾਂ ਠੀਕ ਹੈ ਮੈਂ ਤੇਰਾ ਖੁੱਲਾ ਹੈ ਲਓ ਜੀ ਉਹਨੇ ਠੀਕ ਕਰ ਦੇਣੇ ਦੇਖੋ ਸੇਲਰ ਜੀ ਇਹ ਦੇਖੋ ਇਹ ਕੀ ਮੈਂ ਕਰਦੇ ਹੋ ਦੇਖੋ ਤੁਸੀਂ ਆਰਾਮ ਨਾਲ ਖਲੋਤੇ ਰਹੋ ਜਦ ਤੱਕ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੋਟ ਫਿੱਟ ਨਹੀਂ ਹੋਗਾ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਜਾਣ ਨਹੀਂ ਦੇਣਾ ਦੇਖੋ ਇੱਕ ਬਟਨ ਬੰਦ ਕਰ ਲੈਣਾ ਠਹਿਰ ਜਾ ਮੈਂ ਬਟਨ ਬੰਦ ਕਰਦਾ ਛੇਟੇ ਮੂਹਾਂ ਤੇਰਾ ਕਿਸ ਵੇਲੇ ਆਵਾਜ਼ ਦਿੱਤੀ ਜਿਸ ਵੇਲੇ ਕੋਟ ਫਿੱਟ ਹੋਣ ਲੱਗਾ ਸੀ ਮੇਰੇ ਸਮੇਂ ਮਾਫੀ ਚਾਹਨਾ ਮੈਂ ਹੁਣੇ ਆਜ਼ਰ ਹੁਣਾ ਤੁਸੀਂ ਬਟਨ ਬੰਦ ਕਰ ਸਜਾਦ ਮੀਆਂ ਬਾਹਰ ਬੇਗਮ ਸਾਹਿਬ ਕਿੰਨੀ ਦੇਰ ਇੰਤਜ਼ਾਰ ਕਰ ਰਿਹਾ ਕੋਟ ਦਿਖਾ ਜਾ ਕੇ ਬੇਗਮ ਸਾਹਿਬ ਮਿਸਾਲੀਆ ਤੂੰ ਪ੍ਰੋਫੈਸਰ ਸਾਹਿਬ ਤੁਸੀਂ ਜੀ ਮੈਂ ਗਲਤ ਤੇ ਨਹੀਂ ਸੀ ਕਿਹਾ ਮਿਸਾਲੀਆ ਲੰਡੇ ਬਾਜ਼ਾਰ ਹੀ ਤੁਹਾਡੇ ਜਿਹਾ ਸਰਮਾਇਆਦਾਰਾਂ ਦੀ ਹਕੂਮਤ ਜਿਹੜੇ ਇੱਥੇ ਚੁੱਪ ਕਰਕੇ ਆਉਂਦੇ ਨੇ ਤੇ ਪੋਲੇ ਕਰੀ ਵਾਪਸ ਹੋ ਜਾਂਦੇ ਜੀ ਜੀ ਮੈਂ ਤੇ ਘਬਰਾਉਣ ਦੀ ਕੋਈ ਲੋੜ ਨਹੀਂ ਮਿਸਾਲੀਆ ਇਹ ਕੋਟ ਜਦੋਂ ਤੁਸੀਂ ਪਾ ਲੋਗੇ ਇਹ ਕੋਈ ਲੰਡਨ ਤੋਂ ਭੇਜੇ ਮਾਮੂ ਜਾਨ ਦਾ ਤੋਹਫਾ ਬਣ ਜਾਏਗਾ ਪਸੰਦ ਕਰੋ ਰੱਖ ਹੌਸਲ ਤੂੰ ਘਬਰਾਵੀ ਨਾ ਮੌਲਾ ਨੂੰ ਦਿਲੋਂ ਭੁਲਾਵੀ ਨਾ ਹੌਸਲ ਤੂੰ ਘਬਰਾਵੀ ਨਾ ਮੌਲਾ ਨੂੰ ਦਿਲੋਂ ਭੁਲਾਵੀ ਨਾ ਉਹ ਦਰਦ ਵੰਡਾਵੇ ਦੁਖੀਆਂ ਦਾ ਕੋਈ ਦਰਦੀ ਹੋਰ ਬਣਾਵੀ ਨਾ ਉਹਦਾ ਦਾਮਨ ਘੁੱਟ ਕੇ ਫੜ ਬੰਦਿਆ ਜਿਹਦਾ ਨਾ ਏ ਮੁਸ਼ਕਿਲ ਕੁਸ਼ਾ ਅਲੀ ਇੱਕ ਤਾਰਾ ਬੋਲੇ ਅਲੀ ਅਲੀ ਜਗ ਸਾਰਾ ਬੋਲੇ ਅਲੀ ਅਲੀ ਇੱਕ ਤਾਰਾ ਬੋਲੇ ਅਲੀ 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 ਜਗ ਸਾਰਾ ਬੋਲੇ ਇੱਕ ਤਾਰਾ ਬੋਲੇ ਅਲੀ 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 ਜਗ ਸਾਰਾ ਬੋਲੇ ਅਲੀ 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 ਇੱਕ ਤਾਰਾ ਬੋਲੇ ਅਲੀ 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 ਜਗ ਸਾਰਾ ਬੋਲੇ ਅਲੀ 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 ਇੱਕ ਤਾਰਾ ਬੋਲੇ ਕਿ ਪ੍ਰੋਫੈਸਰ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਲੰਡੇ ਬਾਜ਼ਾਰ ਵਿੱਚ ਨੌਕਰੀ ਕਰ ਲਈ ਹੈ ਨੌਕਰੀ ਕਰ ਲਈ ਇਹ ਤੇ ਬਹੁਤ ਹੀ ਚੰਗਾ ਕੀਤਾ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਨਹੀਂ ਰੋਜ਼ੀ ਇਹਨੇ ਬੜੇ ਲਿਖੇ ਆਦਮੀ ਨੂੰ ਲੰਡੇ ਬਾਜ਼ਾਰ ਵਿੱਚ ਕੋਟ ਵੇਚਦਿਆਂ ਵੇਖ ਕੇ ਮੇਰਾ ਤੇ ਦਿਲ ਹੀ ਹਿਲ ਗਿਆ ਸੀ ਤੇ ਫਿਰ ਹੁਣ ਤੂੰ ਕੀ ਚਾਹਨੀ ਏ ਉਸ ਵਿਚਾਰੇ ਨੂੰ ਉੱਥੋਂ ਵੀ ਜਵਾਬ ਮਿਲ ਜਾਵੇ ਰੋਜ਼ੀ ਤੈਨੂੰ ਤੇ ਹਰ ਵੇਲੇ ਮਜ਼ਾਕ ਹੀ ਸੋਚਦੇ ਤੇ ਫਿਰ ਤੂੰ ਹੀ ਦੱਸ ਮੈਂ ਤੇਰੀ ਕੀ ਖਿਦਮਤ ਕਰ ਸਕਦੀ ਹਾਂ ਅਗਰ ਤੂੰ ਚਾਹੇ ਤੇ ਨੌਕਰੀ ਛੁੱਟ ਸਕਦੀ ਚਾਹੀ ਤੇ ਬਿਲਕੁਲ ਨਹੀਂ ਅੱਲਾ ਬਖਸ਼ੇ ਬੰਦੋਬਸਤ ਵੀ ਹੋ ਹੀ ਜਾਏਗਾ ਖੁਦ ਬਖੁਦ ਹਾਂ ਹਾਂ ਅੱਜ ਦੀ ਗੱਲ ਤੋਂ ਮੈਨੂੰ ਇੰਜ ਲੱਗਦਾ ਸਜਾਦ ਜਿਵੇਂ ਨੌਕਰੀ ਕਰਨਾ ਤੇਰੀ ਕਿਸਮਤ ਵਿੱਚ ਹੈ ਹੀ ਨਹੀਂ ਮੈਂ ਵੀ ਇਹੀ ਸੋਚਿਆ ਕਿ ਅੱਜ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਨੌਕਰੀ ਨਹੀਂ ਕਰਾਂਗਾ ਜਾਂ ਮਿਹਨਤ ਕਰਾਂਗਾ ਮਜ਼ਦੂਰੀ ਕਰਾਂਗਾ ਜਿਹੜੀ ਲਾਵਾਂਗਾ ਕੰਡੇਰੀਆਂ ਵੇਚਾਂਗਾ ਓ
ठार कंडेरिया मैं कट कट लाइया ओ सजना कट कट लाई ओ मित्रा कट कट लाइया ठेरिया ठंडिया ठार कंडेरिया मैं कट कट लाइया ठेरिया रस इना दा शैत तो मिठा हो रस इना दा शैत तो मिठा मिठिया गल्ला मेरिया चीचो चीच कंडेरिया मैं कट कट लाइया ठेरिया अपनी आस उम्मीदा लोको अपनी आस उम्मीदा लोको बेचाला फेरिया चीचो चीच कंडेरिया मैं कट कट लाइया ओ सजना कट कट लाइया ओ मित्रा कट कट लाइया ठेरिया मजबूरी है मजदूरी विच मेरा कादा बाऊ जी मजबूरी है ताड़ मेरे लेखा अंदर ताड़ मेरे लेखा अंदर सौकोमा दी दूरी है किस्मत पावे नीवी मेरी हो किस्मत पावे नीवी मेरी सोचा बहुत उचेरिया चीचो चीच कंडेरिया मैं कट कट लाइया ओ सजना कट कट लाइया ओ मित्रा कट कट लाइया ठेरिया रुपये सिर न सजनो हो एक रुपये सिर न सजनो सिर न चढ़न बथेरिया चीचो चीच कंडेरिया मैं कट कट लाइया ओ सजना कट कट लाइया ओ मित्रा कट कट लाइया ठेरिया पालिए मेरी अर्ज भी सुन ले रब्बा हो मेरी
ਮੇਰੀ ਅਰਜ਼ ਵੀ ਸੁਣ ਲੈ ਰੱਬਾ ਕਿਉਂ ਲਾਈਆਂ ਨੀ ਤੇਰੀਆਂ ਚੀਚੋ ਚੀਚ ਕੰਡੇਰੀਆਂ ਮੈਂ ਕੱਟ ਕੱਟ ਲਾਈਆਂ ਉਹ ਸੱਜਣਾ ਕੱਟ ਕੱਟ ਲਾਈਆਂ ਉਹ ਮਿੱਤਰਾ ਕੱਟ ਕੱਟ ਲਾਈਆਂ ਤੇਰੀਆਂ ਤੂੰ ਵਾਕਈ ਕੁੰਦਾ ਵਾਲੀ ਹੈ ਜਿਹਨੇ ਵੀ ਕਦੀ ਤੇਰੇ ਦਰ ਤੇ ਆ ਕੇ ਦਿਲੋਂ ਮੰਗਿਆ ਉਹ ਕਦੀ ਵੀ ਇਸ ਦਰ ਤੋਂ ਖਾਲੀ ਵਾਪਸ ਨਹੀਂ ਗਿਆ ਮੈਂ ਅੰਦਰ ਆ ਸਕਦੀ ਹਾਂ ਆ ਜਾ ਭੈਣਾ ਵਾਲੇਕੁਮ ਸਲਾਮ ਫਰਮਾਓ ਮੇਰਾ ਨਾਂ ਜ਼ਾਹਿਦਾ ਹੈ ਮੈਂ ਸੋਸ਼ਲ ਵਰਕਰ ਹਾਂ ਮੈਨੂੰ ਆਪਦਾ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੀ ਕੀ ਖਿਦਮਤ ਕਰ ਸਕਦੀ ਹਾਂ ਖਿਦਮਤ ਕਰਨਾ ਤੇ ਸਾਡੇ ਅਦਾਰੇ ਦਾ ਕੰਮ ਹੈ ਮੈਂ ਇਸੇ ਸਿਲਸਿਲੇ ਵਿੱਚ ਤੁਹਾਡੀ ਖਿਦਮਤ 'ਚ ਹਾਜ਼ਰ ਹੋਈ ਹਾਂ ਅੰਦਰ ਤਸ਼ਰੀਫ ਲਿਆਓ ਤੁਸੀਂ ਤੁਹਾਡਾ ਅਦਾਰਾ ਕੀ ਕੰਮ ਕਰਦਾ ਹੈ ਸਾਡਾ ਅਦਾਰਾ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਕੰਮ ਕਰਦਾ ਹੈ ਮਸਲਨ ਗਰੀਬਾਂ ਤੇ ਮਸਕੀਨਾਂ ਦੀ ਮਦਦ ਕਰਨਾ ਬਿਮਾਰਾਂ ਦੀ ਤੀਮਾਰਦਾਰੀ ਕਰਨਾ ਵਗੈਰਾ ਵਗੈਰਾ ਖੂਬ ਬਹੁਤ ਖੂਬ ਇਜਾਜ਼ਤ ਦਿਓ ਤੇ ਮੈਂ ਕਮਰੇ ਦੀ ਸਫਾਈ ਕਰ ਦਿਆਂ ਗੰਦਗੀ ਨਾਲ ਬਿਮਾਰੀ ਫੈਲਦੀ ਹੈ ਦਰਅਸਲ ਬਿਮਾਰੀ ਤੇ ਪਰੇਸ਼ਾਨੀ ਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਨਾਲ ਘਰ ਦੀ ਸਫਾਈ ਦਾ ਖਿਆਲ ਹੀ ਨਹੀਂ ਰਿਹਾ ਮੈਂ ਹੁਣੇ ਸਾਫ਼ ਕਰ ਦੇਣੀ ਨਹੀਂ ਨਹੀਂ ਇਹ ਕੰਮ ਮੇਰਾ ਹੈ ਨਹੀਂ ਨਹੀਂ ਤੁਸੀਂ ਸਾਡੇ ਮਹਿਮਾਨ ਹੋ ਮਹਿਮਾਨ ਨਹੀਂ ਖਾਦਮਾ ਕਹੋ ਤੇ ਨਾਲੇ ਅਸੀਂ ਤਨਖਾਹ ਵੀ ਤੇ ਐਸੇ ਗੱਲ ਦੀ ਲੈਂਦੇ ਹਾਂ ਅੱਛਾ ਤੇ ਫਿਰ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੇ ਵਾਸਤੇ ਚਾਹ ਬਣਾ ਕੇ ਲਿਆਉਂਦੀ ਹਾਂ ਠੀਕ ਹੈ ਹੁਣ ਮੈਨੂੰ ਇਜਾਜ਼ਤ ਦਿਓ ਤੁਹਾਡੀ ਬੜੀ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਬਾਜੀ ਤੂੰ ਮੈਨੂੰ ਬਾਜੀ ਕਿਹਾ ਤੇ ਛੋਟੀ ਭੈਣ ਬਣ ਕੇ ਮੇਰੇ ਸੀਨੇ ਨਾਲ ਲੱਗ ਜਾ ਆਪਦਾ ਤੂੰ ਰੋ ਰਹੀ ਹੈ ਨਹੀਂ ਤੇ ਬਾਜੀ ਇਹ ਤੇ ਖੁਸ਼ੀ ਦੇ ਅਥਰੂ ਨੇ ਤੁਸੀਂ ਕਦੀ ਕਦੀ ਆ ਜਾਇਆ ਕਰੋ ਤੇ ਮੇਰੇ ਦਿਲ ਦਾ ਬੋਝ ਹਲਕਾ ਹੋ ਜਾਏਗਾ ਹਾਂ ਹਾਂ ਮੈਂ ਜ਼ਰੂਰ ਆਵਾਂਗੀ ਅੱਛਾ ਹੁਣ ਮੈਂ ਚੱਲਦੀ ਹਾਂ ਖੁਦਾ ਹਾਫਿਜ਼ ਖੁਦਾ ਹਾਫਿਜ਼ ਮੁਰਗਾ ਨਹੀਂ ਚਰਗਾ ਆ ਗਿਆ ਤੇ ਉਹ ਚਰਗਾ ਜਿਹਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਹਲਾਲ ਕਰਕੇ ਉਹਦੀ ਖਾਲਿਸ਼ਾ ਲਾ ਕੇ ਮਿਰਚ ਮਸਾਲੇ ਲਾ ਕੇ ਛੱਡ ਦਿੱਤਾ ਸੀ ਨਹੀਂ ਆਹੋ ਬਰਾਬਰ ਆ ਰਿਹਾ ਨਹੀਂ ਸਮਝੀ ਸਮਝ ਗਈ ਆ ਉਹ ਤੇ ਭੁੱਖਾ ਨੰਗਾ ਹੋ ਗਿਆ ਜੇ ਹੁਣ ਇੱਥੇ ਆ ਕੇ ਬਹਿ ਗਿਆ ਤੇ ਫਿਰ ਇੱਥੇ ਕਿਸੇ ਤਮਾਸ਼ਬੀਨੇ ਨਹੀਂ ਆਉਣਾ ਛਬੀਲਿਆ ਜੀ ਉਹਨੂੰ ਕਿਸੇ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਬਾਹਰੋਂ ਹੀ ਟਾਲ ਤੇ ਫਿਰ ਤੂੰ ਰੱਜ ਜਾ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਕੀ ਮਤਲਬ ਮਤਲਬ ਲੈ ਕਿ ਯੈਸ ਹੋ ਕਾਨੇ ਤਰਕਾਨ ਨਹੀਂ ਸਮਝੀ ਮੈਂ ਸਮਝ ਗਈ ਆ ਵੇ ਕੁਝ ਮੈਨੂੰ ਵੀ ਤਾਂ ਦੱਸੋ ਤੁਸੀਂ ਉਹ ਪਾਥੀ ਦੇ ਸਿਰ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਤੇ ਪਿਛਲੇ ਅੰਦਰ ਨਸੋ ਬਾਬਰ ਬੈਸ਼ ਕੋਸ਼ ਆਲਮ ਦੁਬਾਰਾ ਨੇ ਵਾਲੇਕੁਮ ਅਸਲਾਮ ਵਜ਼ਹਮਤੁਲਾਹ ਵਬਰਬਾਦਹੁ ਨਹੀਂ ਸਮਝਿਆ ਅਏ ਤੈਨੂੰ ਤਾਂ ਮੈਂ ਸਮਝਣਾ ਛਬੀਲੇ ਪਰ ਅੱਜ ਨੀਲਮ ਬਾਈ ਕਿਉਂ ਉਦਾਸ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਚੁਮਕਾ ਗਵਾਚ ਗਿਆ ਚੱਲ ਉੱਠ ਫੇਰ ਪੈਦਲ ਚੱਲੀਏ ਕਿੱਥੇ ਬੀਬੀ
पिछले कमरे च व्याह हो बीबी आज तुसी आपे कल्ले नहीं चले जांदे ओए लख दी लानती ओए करेले गोश्त नहीं खांदा खाना वा यार हलाल कर पर बड़े ही महंगे पैंदे चल उठ बे कदी गल्ला ना कर अच्छा जी बाबर साहब बीबी मेरे को 5000 रुपया मांग रही थी ते मैं कह दिता मेरे को नहीं ते कहन लगी कोठे ते किसे होर तमाशबीन बुला के ते ओदे सामने नाच ते फिर तू की आख्या मैं कह दिता सी कि मैं सवाए बाबर साहब दे होर किसे दे सामने नचांगी अच्छा ते ये सुन के बीबी नु करंट लगा ते कहनगी मजनू दे रिश्तेदार नु बाबर नु कह देना कि 5000 रुपए दा इंतजाम कर देवे ते ठीक है नहीं ते मैं जबरदस्ती कुड़ी नु नचा देंगी जबरदस्ती नचाएगी हुन तुसी दसो बाबर साहब मैं की करा जे मैनू किसे गैर दे सामने नचना पिया ते जेड़ी इज्जत ताड़ी इस बाजार च बनी हुई है ओ सारी दी सारी खाक च मिल जाएगी जे नचन तो इनकार करा ते फिर 5000 रुपया किथों ल्यावा रोण क्यों लग पई चली गई ना होवे ते है ओ बाबर साहब होए जाके ते 5000 रुपया पैदा करनगे ते सवेरे इंशाल्लाह ताला लैके पहुंचनगे क्यों बाबर साहब हां हां नीलम तू परेशान ना हो मैं सवेरे ही कोशिश करके ते पैसे पहुंचा देंगा तो बाकी रह गई बीबी की गल जे उन्हें किसी तमाशबीन नु इस कोठे ते आन दिता या तैनू किसी गैर मर्द के सामने नचण ते मजबूर किया तो फिर मेरे तो बुरा कोई नहीं होगा तुम्हें कल खोल के सुन ले जा छबीले तो कह रही उन्होंने भी जी रुका नहीं लिख देंगे नामुमकिन ते कोई गल नहीं आता पर इंसान उस सबर दा दामन नहीं छड़ना चाहिए था खुदा ते कर दे रे पर हनेर नहीं माफ करना एक मिनट उठे ठहरना पाई जान तुसी इत्थे आ जाओ बाजी हुण आ जाओ पाई जान मिलो बाजी ये मेरे पाईचान ने सचाद हैदर ते ए मिस सहदा सोशल वर्कर आदा बस आपदा ने तो अनल गैबाना तारफ से करवाई देता सी मेरी खुश नसीबी है कि आज तारण गल करने का मौका ही मिल गया मैं किस मुंह ना ताड़ा शुक्रिया अदा करा शर्मिंदा ना करो आपदा वर्गी तो ख्याली लड़की दे ओठां ते तबस्सुम दा आ जाना तुहाडी नजरे करम दा नतीजा है एक प्रावास ते इस तो वड्डी गल होर कड़ी हो सकती है सच पुछो ते ऐस वीराने चे बाहर ताडे कदमां दी फैल है मैं जो कुछ भी कीता है अपना फर्ज समझ के कीता है अच्छा हुण मैं चलनी आपदा एडी जल्दी भी की है बाजी नौकरी दा मामला है मैं जाके रिपोर्ट भी देनी है किधरे नौकरी जवाब ही ना मिल जाए अल्लाह ना करे नौकरी छुट्टन दा मैनूं बड़ा तलख पटे होया एक बारी छुट जाए ते फिर किस्मत आली मिलती है अच्छा आपदा खुदा हाफिज खुदा हाफिज बड़ी चंगी कुड़ी है चंगी नहीं बड़ी चंगी है जी करता है इन्हू हमेशा ले अपने घर ले आवा की मतलब मतलब ए वे पहचान कि मैं उन्हू अपनी भाभी बना ला लो सुनो मान ना मान मैं तेरा मेहमान जे मेहमान मान जावे फिर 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 भला मैं अपनी छोटी भैन की गल किवें टाल सकूं दिल हंसया ते नाले घबराया दिल हंसया ते
की गल है, आज से मेरी बुलबुल बड़ी चहक रही है खुद बखुद। रोजी, आज मैं इन्ने खुश हाँ कि दस नहीं सकती। दस दी लोड़ भी कोई नहीं। आज मैं प्रोफेसर साहब न उन्होंने घर भी आई हूँ। फिर तो बेचारे प्रोफेसर साहब घरों भी कर दिते गए होंगे। वो क्यों? और इसलिए कि पहली बारी तू प्रोफेसर साहब न कॉलेज मिली तो बेचारे उतों भी छुट्टी मिल गई, तो दूजी बारी तू उन्होंने डॉक्टर की दुकान से मिली तो बेचारे प्रोफेसर साहब न अपने पांच जिंदगी तो हाथ धोने पे, तो तीजी बारी तू उन्होंने लंडे बाजार मिली तो उतों भी उन्होंने छुट्टी हो गई, तो हूँ तू उन्होंने घर मिल के आ रही है। जाहिर है कि मालिक मकान ने उस बेचारे का समान चुक के घरों बाहर सुटता होना। वेख रो जी, शक्ल पैरी हो गल चंकी करनी चाहती है। जे तू हूं उन्होंने शान में कोई गुस्ताखी की तो मेरे को बुरा कोई नहीं होगा। माशाल्लाह माशाल्लाह, तू कौन? मैं खाम खां। उत्थे प्रोफेसर साहब नू जनाब दी शक्ल कोलो नफरत है, ते ऐसे भी मेनकी नू जुकाम हो रहा है। खबरदार, जे तू हूं मजाक किया ते मैं ही ते मैं तेरा ड्राइवर जी। बीबी जी फार खोलिए, गड्डी कट असी बाहर जाना है। काटनी तो मैं रोज काटू, मेरे मुंह से शेर निकलन लाग रही है। अरे तय बोलने तो छोड़ो, मेरे कुल कोई टाइम नहीं, तू फटाफट गड्डी काट। पूरे बीबी तेने मेरी शायरी का वास्ता सुन ले। हाय हाय, जब तो कोई मैंने शायरी का वास्ता दिता है तो मेरा दिल भर आंदा खुद का खुद। चल अर्ज कर। बीबी मैं बोलू, बेखुद ने बेखुदी गल निकाह कर लिया, बेखुद ने बेखुदी गल निकाह कर लिया, बेखुद ने बेखुदी गल निकाह कर लिया, बेखुद को इब खुदी की जरूरत नहीं रही। ओ हे पनघट बेनंद लाल छेड़ गयो रे मोहे बन घट। वाह बड़ा अच्छा है, लेकिन खुदा दा वास्ता गड्डी कट, असी बड़ा जरूरी बाहर जाना है। बीबी पहले मैंने कराक के निकाल लेने दे। चल हुन दफा भी हो। ले जा तो नहीं हूं, दिमाग खराब कीता ही। ओए टोटा किथे गया? टोटिया की नौबत आ गई, गुनाहगार की भी सुन लै, सब की सुन लिया। हेलो बाबर साहब कौन ने? जी जी मैं नहीं बाबर कहने, तशरीफ रखो। शुक्रिया, मैं आलिया कहने ते मैं रोज ही बोलते ने। मैं तो तुम पहला कभी नहीं वेख्या, तो फिर मैं तेरे नाल रोज ही किस तरह बोल सकना? ओ नो मैं नो, मेरे ना रोज ही। अच्छा अच्छा, ओ रोजे ने घर वाली रोजी? यस। ओ नो नो रोजी, मैनू गल करन दे, मैं आपदा दी सेनी हां। ओ आपदा? पर ओ ते इत्थे नहीं हुंदी। मैं जाननी हां ते पुछना ही है कि तुसी आपदा नू घर क्यों नहीं लियांदे? मैं उन कदे कदों सी ते नाले तुहाडे कोलों की छुपाणा, ऐस घर दी इक चीज वेच दित्ती, इत्थों तक गया मकान तक वेच के उन खवा दित्ता सी, ते हुण इसे मकान इस किराए ते रहना वा। मैं ते गोडे गोडे कर्जे च फसिया होया वा। ਤੁਸੀਂ ਆਪਦਾ ਨੂੰ ਕਰ ਲਿਆਂ ਦਾ ਵਾਅਦਾ ਕਰੋ, ਤੁਹਾਡੇ ਕਰਜ਼ੇ ਦੀ ਜ਼ਿ੮ੰਮੇਦਾਰੀ ਮੈਂ ਲੈਣੀ ਆ। ਕੁੱਲ ਕਿੰਨਾ ਕਰਜ਼ਾ ਹੋਏਗਾ ਤੁਹਾਡਾ? ਇਹ ਹੋਈ ਕੋਈ ਤਕਰੀਬਨ 5-6 ਹਜ਼ਾਰ ਰੁਪਇਆ। ਓ ਮਾਈ ਗੋਡ, 5-6 ਹਜ਼ਾਰ ਰੁਪਇਆ? ਜੀ ਫਿਲਹਾਲ 1 ਹਜ਼ਾਰ ਰੁਪਇਆ ਫੜੋ, ਘਰ ਦਾ ਜ਼ਰੂਰੀ ਸਮਾਨ ਲਿਆ ਕੇ ਤੇ ਆਪਦਾ ਨੂੰ ਲਿਆਓ, ਬਾਕੀ ਰਕਮ ਵੀ 2-4 ਦਿਨਾਂ ਤੱਕ ਪਹੁੰਚ ਜਾਏਗੀ। ਜੀ ਸ਼ੁਕਰੀਆ। ਵਨ ਥਿੰਗ ਮੋਰ, ਆਪਦਾ ਨੂੰ ਨਾ ਦੱਸਣਾ ਕਿ ਆਲੀਆ ਇੱਥੇ ਆਈ ਸੀ। ਜੀ ਬਹੁਤ ਅੱਛਾ, ਵੈਸੇ ਵੀ ਮੈਂ ਅੰਬ ਖਾਣ ਦਾ ਆਦੀ ਹਾਂ, ਫੇਰ ਗਰਮ ਦਾ ਨਹੀਂ। ਅੱਛਾ ਹੁਣ ਸਾਨੂੰ ਜਾ ਸਕਦੇ ਹੋ। ਜੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਫੇਰ ਕਦੇ ਮਿਲਣਾ ਹੋਵੇ ਤੇ 100 ਵਾਰ ਪੈਣਾ ਦੇ ਦਰਵਾਜ਼ੇ ਪਾਈਆਂ ਲਈ ਹਮੇਸ਼ਾ ਖੁੱਲੇ ਨੇ। ਇਹ ਲਓ ਮੇਰਾ ਕਾਰਡ। ਸ਼ੁਕਰੀਆ। ਅੱਛਾ ਖੁਦਾ ਹਾਫਿਜ਼। ਖੁਦਾ ਹਾਫਿਜ਼, ਖੁਦਾ ਹਾਫਿਜ਼। ਵਾਹ ਵਾਹ ਵਾਹ, ਗੁਨਾਹਗਾਰਾਂ ਦੀ ਬੇਗੁਨਾਹਾਂ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਸੁਣਨ ਵਾਲਿਆ, ਤੇਰੇ ਸਦਕੇ ਜਾਵਾਂ, ਤੇਰੇ ਸਦਕੇ ਜਾਵਾਂ। क्यों बाजी, मैं भाई जन की तारीफ गलती नहीं सी की थी। हर भैन अपने भाई की तारीफ करती होती है,
ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕਿਸੇ ਦੇ ਅੱਛੇ ਜਾਂ ਬੁਰੇ ਹੋਣ ਦਾ ਫੈਸਲਾ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੋ ਸਕਦਾ ਹੈ? ਤੁਸੀਂ ਬਿਲਕੁਲ ਠੀਕ ਫਰਮਾਇਆ। ਤਾਰੀਫ ਤੇ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਜਿਹੜੀ ਗੈਰ ਵੀ ਕਰਾਂ। ਤੁਹਾਡਾ ਕੀ ਖਿਆਲ ਹੈ? ਮੈਂ ਕੋਈ ਗੈਰ ਤੇ ਨਹੀਂ ਜੀ। ਜੀ ਮੇਰਾ ਮਤਲਬ ਹੈ ਕਿ ਆਪਦਾ ਜੀ ਭਾਈ ਜਾਨ ਇੱਕ ਗਲਾਸ ਪਾਣੀ ਪੀ ਲੈ। ਮੈਂ ਵਾਕਈ ਬਹੁਤ ਅੱਛਾ ਆਦਮੀ ਜੀ। ਜੀ ਮੇਰਾ ਮਤਲਬ ਹੈ ਮੈਂ ਬਹੁਤ ਬੁਰਾ ਆਦਮੀ। ਅੱਲਾ ਨਾ ਕਰੇ। ਲੋ ਭਾਈ ਜਾਨ ਆਪਦਾ ਇੱਕ ਗਲਾਸ ਪਾਣੀ ਤਾਂ ਹੋ ਲਿਆ ਹੀ। ਇਹ ਪਾਣੀ ਪੀ ਲਓ। ਇਹ ਤੁਹਾਡੀ ਪਿਆਸ ਹੈ। ਮੇਰੀ ਪਿਆਸ ਤੇ ਬੁਝ ਗਈ। ਹਾਏ ਲੜ ਗਈ, ਉਹੀ ਲੜ ਗਈ। ਹਾਏ ਲੜ ਗਈ, ਲੜ ਗਈ, ਲੜ ਗਈ ਮੇਰੀ ਅੱਖ ਕਿਸੇ ਨਾਲ ਲੜ ਗਈ। ਹਾਏ ਲੜ ਗਈ, ਲੜ ਗਈ, ਲੜ ਗਈ ਮੇਰੀ ਅੱਖ ਕਿਸੇ ਨਾਲ ਲੜ ਗਈ। ਹਾਏ ਲੜ ਗਈ, ਉਹੀ ਲੜ ਗਈ। ਹਾਏ ਲੜ ਗਈ, ਲੜ ਗਈ, ਲੜ ਗਈ ਮੇਰੀ ਅੱਖ ਕਿਸੇ ਨਾਲ ਲੜ ਗਈ। ਹਾਏ ਲੜ ਗਈ, ਲੜ ਗਈ, ਲੜ ਗਈ ਮੇਰੀ ਅੱਖ ਕਿਸੇ ਨਾਲ ਲੜ ਗਈ। ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਜੋ ਵੀ ਕੁਛ ਸੀ ਮੈਂ ਵੇਚ ਵੱਟ ਕੇ ਨੀਲਮ ਨੂੰ ਖਵਾਤਾ।
और हुण ते मेरे को जहर खाण नू पैसा नहीं रहा। बड़े भोले हो बाबर साहब, वो मिसाल नहीं जी सुनी कि पहले साल हट्टी, दूसरे साल चट्टी, तो तीसरे साल खट्टी, तो खट्टी करदा मौसम आए तो दौड़ लाण लगे। की बकवास करन दिया खट्टी दे पुत्र, मैं दंद कढ़ दिया भाई। लद्दो सब मैं फ्रांसीसी पे बोल लवां, वो सीधी जी गल है कि नीलम भाई ने ताडे माल नाल गुलबर्ग च जिहड़ी कोठी पाई है ना, वड्डी भाई नूं उहदा इलम नहीं। अच्छा, तो मैं यही चाहना कि 5000 रुपया हकीर जी रकम वड्डी भाई के मत्थे च मार के कोठी ते नीलम दोवां ते कब्जा कर लो। उत्ते फिर 5000 देने की भी लोड़ है? तू नीलम नूं कह कि अपना सारा सेवर कट्ठा करके ना चुप चुपीते मेरे को आ जाए, तुहानू मैं इत्थों नसा के लै जा। ओए आहो, ते रह गई वड्डी बीबी की गल, उहदे नाल मैं आपे ही निपड़ लांगा। नामुमकिन नामुमकिन। उहदी इह वजह है कि नीलम भाई जी शरीफ लड़की 5000 रुपया हक मैर लैण तो बगैर घरों बाहर पैर भी नहीं जे पुटेगी। अच्छा लांतिया, इहदा मतलब है कि 5000 का बंदोबस्त करना ही पैगा। वो साडे सदके जावां, पछाम तो पहले पहले 5000 रुपए का बंदोबस्त ना होया तो नीलम भाई बेचारी बेइज्जत हो जाएगी, तो नाले तुहाडे कीते किराए ते भी पानी फिर जाएगा। नहीं समझे? और समझ गया वहां। शुक्रिया। बाबर भाईजान तुसी जी, सलाम अलैकुम। वालेकुम सलाम, बैठो। शुक्रिया। हुण दसो किस तरह आयो? आलिया भैन, कल खावा ने बड़ा तंग किया है, तो जे 5000 का फौरन बंदोबस्त ना होया तो मैं जलील हो जाऊंगा। 5000 का बंदोबस्त? साफ साफ दसो भाईजान गल की है। गल दरअसल गल वे तेरे को की लुकाना है, जिस तवायफ की खातर मैं आपदा की जिंदगी तबाह किया है, उस तवायफ न गुनावा की जिंदगी चो कढ़ने लई 5000 रुपये कीमत अदा करनी है। एक मासूम बच्चे की जिंदगी, एक बदनसीब माँ की ममता, एक मजलूम बीवी के अरमाना का खून जिस तवायफ की कीमत अदा ना कर सके। 5000 रुपये उस तवायफ के फरेब की कीमत हो सकती, तवायफ की नहीं। यकीन करा लिया भैन, वो मेरे नाल बेपनाह मुहब्बत करती है, 5000 रुपया तो नायका नूं देना। नायका? भाईजान असी किताबों में भी पढ़े, बुजुर्गों को भी सुनिए कि तवायफ कभी वफादार नहीं होती। ओ मेरी बीबी भैन, जे अज मेरे को 5000 हो गए ना तो मैं साबित कर सकना वा कि तवायफ वफादार होती है। 5000 मैं तुम्हें दे दिनी हाँ, पर मेरी एक शर्त है। मैं तेरी हर शर्त मंजूर है। तो फिर सुनो भाईजान, जे नायका ने 5000 रुपए लैके उन्हूं ताडे नाल भेज दिता तो उन्हूं लैके सीधा मेरे को आना, मैं उन्हूं भाभी कह के सीने नाल ला लांगी। जे वो ताडे नाल ना आई तो फिर तुहानूं मेरी गल माननी पवेगी। मैं मंजूर है, मैं वादा करना वा तुसीं वो पैसे। पर भाईजान इन्ने पैसे करते नहीं होने, मैं अपनी किसी सहेली को लिया के देनी हाँ, तुसीं इत्थे मेरा इंतजार करो। बिल्कुल बिल्कुल, ठीक है जी। तू हां जहर खान जोगा पैसा नहीं, नहीं समझी? फर्ज कर ले जो किसी ना किसी तरीके ना 5000 रुपया ले आया तो फिर। अव्वल तो मैं ये फजूल गल्ला फर्ज करन दा आदी ने, तेरे कहन ते फर्ज कर लेना कि बाबर ने किसी बैंक दा ताला तोड़ लिया है जी, फिर फर्ज कर लेना वा कि उन्हें 5000 रुपया हासिल कर लिया। अच्छा, फिर फर्ज कर लेना वा कि उन्हें पुलिस फड़ के लै गई, तो हूँ मैं ये अर्ज करना वा फिर सीधा जेल खाने जाएगा, इतने नहीं आएगा। बिच बीलिया तेरी ये गल तो मेरे दिल भी लगी। या अल्लाह तेरा शुक्र, जिंदगी च पहली बारी इनू भी को मेरी गल दिल लगी है। बाहर कौन है? बाहरला तो इतने खलोता है, बाहर कौन आ गया? पग पग ना कर, मेरा ख्याल है बाबर आ गया, चल रहे पैडो पिछले कमरे च। बीबी कभी तो नागा कर लिया कर। की गल हो, तेरी टिंड नु मोतिया उतरे है? चल वे। चलो जी। हां मैं चालू ही बुला टाल तू जब तुझे लाल तू वहीं बस टप तू जा। की गल है? अगो आज बदतमीज तन पता नहीं खास से चीफ ही आ रहे ने। ओए तो बुलाओ ना जी उन्होंने। आप खास? वालेकुम अस्सलाम। वालेकुम अस्सलाम। बिस्मिल्लाह बिस्मिल्लाह। जहे नसीब जो साढ़े गरीब खाने से खास तशरीफ लाए ने। खोचा हमको नीलम भाई से मिलना है। ऐश कनीज नहीं नीलम भाई कहते हैं।
इस बदतमीज में छबीला कहने ने बकवास। अच्छा जी। हाँ ते नीलम भाई एने खान साहब खान और सबज बाग माशाल्लाह माशाल्लाह तशरीफ ले आओ। बच्चा माँ बदौलत के पास वक्त वक्त नहीं। सेक्रेटरी इनसे कड़ा कड़ा बात करो। जो हुक्म सरकार। हाँ ते नीलम भाई साढ़े खान साहब ने गुलबर्ग के जड़े आलिशान बंगले काम फरमाया है और ते तेरा गाना सुनना चाहते ने। इस कमीज भी इस तो ज्यादा खुश नसीबी होर की हो सकती है। सेक्रेटरी अजी छोड़ सरकार बच्चा शाम को 7 बजे आके इनको साथ ले जाना। नीलम भाई शामी 7 बजे अपने सादा नाल तैयार रवी। जी बहुत अच्छा। जान दी अमान पावा ते एक अर्ज करा खान साहब। बच्चा बोलो बोलो। जी बोलना की है मैं थोड़ा जिना डिबांस हो नहीं समझे। बच्चा क्यों नहीं समझा। सेक्रेटरी इनको 500 रुपया दो। थैंक यू थैंक यू। एला नीलम भाई ते साढ़े खान साहब ने तेरा गाना पसंद आ गया ते माला माल ही कर देंगे। नहीं समझे। बच्चा पियो पियो ऐश करो। मेहरबानी। किड्डा वड्डा खां है किड्डी घटिया चरस पीना मेरी कंडी कर गई। इब बोल ये शेर तने कैसा लगा। अरे बोलना। अच्छा लगा भाई अच्छा लगा। अच्छा लगा ले इब तेरे सामने मैं एक और शेर बोलू ब्रांड न्यू। बेखुद ने बेखुदी गैर निकाह कर लिया। बेखुद ने बेखुदी गैर निकाह कर लिया। बेखुद बेखुदी गैर निकाह कर लिया। बेखुद को इब खुदी की जरूरत नहीं रही। मोहे पन घट पे नंद डाल छोड़ गयो रे मोहे। ये भी बोल तने कैसा लगा। अच्छा लगा भाई अच्छा लगा। अच्छा लगा ले एक तने एक और मेरा सुनो। अब बस भाई सुन ले। अब रात नहीं अब सुन भैया आलिया ने 5000 रुपए भेजे ने बाहर गड्डी खलोती तुसी बैठ के चले जाओ। अच्छा अच्छा बड़ी मेहरबानी। अरे बीबी यो काय की रकम तारण लाग रिश्ता है। बकवास मत कर। पूरे ये पुल के जैसी बाजी मुझे क्या कहेगी। बाबर बैश कोश के आलम दोबारा ने अस्सलाम वालेकुम। ओ की गल है तानू सारे नु सब क्यों सुन गया। अच्छा अच्छा ओ मैं जरा लेट हो गया इसलिए। ओ भाई माफ करी नीलम। अरे उस दादा ने किस खुशी समान बने होया है। मैं इन्हां नु ते नाल नहीं ले जाना। ताडे नाल ते अज इत्थों कोई भी नहीं जाएगा बाबर साहब। की मतलब। मतलब है कि आए भी अकेला जाए भी अकेला। 2 दिन की जिंदगी है 2 दिन का मेला ते 3 दिन का लेला जिन्हू छुरी फिर गई। नहीं समझे। और सब समझना वा मेला दे पुत्रा अज तो शुरू होवेगा। एला बीबी 5000 रुपया। नीलम चलिए। किथे चलिए कुछ मैनू भी तो दस। तू अपनी मुंह मंगी कीमत वसूल कर लई है बीबी। हुण मैं अपनी खरीदी हुई चीज जिथे मर्जी लै जा। तू रोकने वाली कौन है। इन्हां दा तारफ मैं कराना। इस बाजार च इन्हां दी एक दुकान है ते उहदे च दिल खुश करन दा समान है। तुसीं इस समान नूं वेख सकदे हो पसंद कर सकदे हो इहदे ते गौर कर सकदे हो जी कीमत अदा कर सकदे हो। ਪੈਨ ਤੁਸੀਂ ਨਾਲ ਨਹੀਂ ਲਿਜਾ ਸਕਦੇ। ਨਹੀਂ ਸਮਝੇ। ਓਏ ਬਕਵਾਸ ਬੰਦ ਕਰ। ਖਰੀਦਿਆ ਆਇਆ ਮਾਲ ਨਾਲ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਲਿਜਾ ਸਕਦੇ। ਇਹ ਗੱਲ ਤੁਸੀਂ ਬਰਾਏ ਰਾਸ ਦੁਕਾਨਦਾਰ ਕੋਲੋਂ ਪੁੱਛੋ। ਮੈਂ ਤੇ ਜੀ ਸੇਲਮੈਨ ਆ ਸੇਲਮੈਨ। ਨਹੀਂ ਸਮਝੇ। ਓਏ ਮੈਨੂੰ ਕਿਸੇ ਨਾਲ ਗੱਲ ਕਰਨ ਦੀ ਲੋੜ ਨਹੀਂ। ਆ ਨੀਲਮ ਚੱਲੀਏ। ਮੈਂ ਛੱਡ ਮੇਰੀ ਬਾਂ। ਜੇ ਅਸੀਂ ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਤਮਾਸ਼ ਬਿਨਾਂ ਨਾ ਜਾਣ ਲੱਗਦੇ ਹਾਂ ਤੇ ਬਾਜ਼ਾਰ ਚਰੋਕਣਾ ਖਾਲੀ ਹੋ ਗਿਆ ਹੁੰਦਾ। ਅੱਛਾ ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੇ ਅਸਲੀ ਰੂਪ ਵਿੱਚ ਆ ਗਈ ਹੈ ਕੰਚਰੀਏ।
पिछले कमरे नहीं चल के मैनू क्या चमड़न दे रहा है आदत पई ये बीबी मेरी गल तो सुनो सुनाओ दादर साहब दे नीलम बाई दे गुंडे नाल झगड़ा हो गया ते ओ उन्हें मार रहे ने ओ की कह रहे जवाना मैं ठीक कह रहा बुजुर्गा ते अपनी अखी वेख के आया वा चल छेती उठ चली चलो और शेर मंगदा दुकान बंद कर दियो ओ मेरी गड्डी च बैठो चलो चल निकल जाने की वजह ना ये बेहोश हो गए ने इंजेक्शन ला दिता इंशाल्लाह ताला एक दो घंटे तक इन्हें होश आ जाएगा मेहरबानी डॉक्टर साहब Thank you.
पैर छटते आता मैं वो खामन रही जिदी खिदमत करना बीबी का फर्ज होता है तेरे ते बड़े जुल्म किए ने मैं तेरे को माफी भी मंगा ते किस मुंह नाल मंगा आपदा जिन्हां हथां नाल मैं तैनूं धक्के मार के घरों बाहर कढ़ ओ हथ हुण मैं तेरे अगे जोड़ भी दिया ते तेरे दिल दा जख्म नहीं भर सकता मैं तैनूं अपणियां नजरां तों इन्ना ही नीवां कर छड्डिया सी आपदा हुण मैं तेरे कदमां विच अपना सिर भी रखना चाहवां मैं कबर च नहीं डूंगी जमीन खुद भी पवेगी मैं माफ कर दे आपदा मैं माफ कर दे माफी मंगनी जी ते उस भरा को नो मंगो जिदी बैल नु तुसी धक्के मार मार कर घरों कढ़िया सी माफी मंगनी जी ते उस ते को नो मंगो जिदे मुंह ते तुसी अपने वेड़े च खिलो के चपेड़ मारी सी मेरे को माफी मंगन दे कोई लोड़ नहीं बाबर मेरी बहन ने तेनू माफ कर दिता है मैनू तेरे ना कोई नाराजगी नहीं सजाद आपदा जी भाईजान घर कुछ पकाया है आहो भाईजान गोंगलू गोश्त ते चावल पके ने जब छेती ना लाया डॉक्टर ने कहा सी बाबन नु रज के रोटी खवाना किदे कमजोरी ना हो जाए वाह भाई आलिया भैन तू ते कमाल ही कर दिता किधरे तू सोशल वर्कर बन गई है किधरे तू नवाब ऑफ सबल बाग बन गई है ते किधरे ड्राइवर बन गई है वाह भाई जवाब नहीं तेरा आलिया बाजी असि ताड़े आसान जिंदगी भर नहीं भूल सकते एदे च आसान वाली केड़ी गल है आपदा मैं ते अपनी भूल दी माफी ली ये सारे रूप टालती रही हूं बाबर भाईजान वर्गे इंसान दा सीधे रस्ते ते आ जाना तेरे वर्गी बीवी दे सबर दा फल है एदे च मेरा कोई एहसान नहीं भाई मेरी ते हुई दुआ है कि परवरदिगार हर खामद नू आपदा वर्गी बीवी ते हर बाप नू तेरे वर्गी धी अता फरमाए क्योंकि साडे मुल्क नू तेरे वर्गी बच्चियां दी बड़ी सख्त जरूरत है पर भाईजान साडे मुल्क नू ताडे वर्गी बच्चियां दी बिल्कुल जरूरत नहीं भाई बड़ी अच्छी गल कीती है तू दिल खुश कर देता हुन ऐसे खुशी आलिया बाजी नू सजाद भाईजान कोलों माफी दवा दे आलिया नू माफी दवा दे मैं सजाद नू क्यों ना कहां क्यों आलिया कोलों माफी मंगे नहीं नहीं भाईजान ए किस तरह हो सकता है ओ भाई हो क्यों नहीं सकदा जे मैं ओदी भैण कोलों माफी मंगी है ते ओनू भी मेरी भैण कोलों माफी मंगनी पैगी नहीं ते मेरे तो बुरा कोई नहीं होएगा मेरे भाईजान ने ते कदी तुहाडे सामने अख चुके गल भी नहीं कीती जनाब गल ते हुण मैं भी अख चुके नहीं करांगा मैं ते एवें दिल खुश कर रहा सां अच्छा भाईजान हुण मैनू इजाजत दे और नहीं नहीं तू बैठ सजाद आंदा ही होणा मैं हुणे ओहदे नाल गल करना तुसी फिक्र ना करो बाजी असी भाईजान नूं राजी कर लांगे ना बाबा मैं चलदी हां अच्छा खुदा हाफिज खुदा हाफिज खुदा हाफिज आलिया तू जी तू इतने भी आ गई जी मैं तेन पता लग गया होगा मैनू फिर नौकरी मिल गई है एक मुद्दत के बाद मेरे घर फिर खुशियां आ गई ने मेरी भैन का तू खुश हो गया मैनू ते हाँ हाँ तेन बड़ी खुशी हुई है तू मैनू मुबारकबाद देन आई है तेरे मनहूस कदम फिर कोई तूफान नाल लैके आए होंगे तू रो जा मेरी नजर तो खबरदार जे फिर तू इस बस्ती कदम रखे प्रोफेसर साहब तू रो जा तू सफदर्दी तू आस उम्मीद नु छड्डी ना होंदा ए जो रब दी मर्जी लै नाम अली दा तू हरदम खिल जावे दिल दी कली कली इक तारा बोले अली अली जग सारा बोले अली अली इक तारा बोले अली अली जग सारा बोले अली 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 तारा बोले जग सारा बोले आलिया भैन बाजी तुसी रो रहे हो नहीं ते भाईजान
तानू हाले बिस्तर तो नहीं उठना चाहिए, ताड़े सखम हाले ताजा ने। ऐ जख्म तो ठीक हो ही जाएंगे आलिया भैन, पर जिस काम लिए असि सारे तेरे को चल के आए, जे तू ओदे तो इनकार किया तो फिर मेरे दिल से कोई सट लगेगी जिदा जख्म सारी जिंदगी ठीक नहीं होगा। अल्लाह ना करे भाई जान, तुसी बैठो तो सही। अच्छा आपदा अपने भाई जानू को बह जाना, बैठो भाई जान। नहीं आपदा, जिना चर घर की मालक नहीं कहेगी मैं किस बह सकता। तशरीफ रखो। शुक्रिया आलिया, सज्जाद दा तेरे जी मोसरा के मुंह से थप्पड़ मारना कोई मामूली गल है, पर किसी हद तक ये सज्जाद का भी कोई कसूर नहीं। दरअसल इन्हें पता ही नहीं सी कि आलिया ते जहदा इको लड़की के दो नाम ने। कोई होर गल करो भाईजान, मैनू किसी से कोई गिला नहीं। तेरा गुस्सा बजाया आलिया, पर सज्जाद भी अपनी इस हरकत से बेहद शर्मिंदा, जिदा सबूत है वे कि तेरे को माफी मंगने लिए सन दोवां नाल लैके आया। मैं अपने आप में इस काबिल नहीं समझती भाईजान कि प्रोफेसर साहब मेरे को माफी मंगन। वेख आलिया, जे तू मेरे जा लुचे लफंगे नू भरा कह सकनी है ना, तो फिर छोटी भैन होंगी असीयत च, मेरा कहना मन सज्जाद नू माफ कर दे। चल सज्जाद, मेरी भैन को माफी मांग। वो चल मांग भी। आलिया, मैं अपनी हरकत से शर्मिंदा हूं, मैं माफ कर। लड़ गई मेरी आँख से न लड़ गई।